हाँ, तो मेरा ख्याल है कि आप लोगों को मेरी आवाज सुनाई दे रही, आवाज आ रही है ना? तो यस सर, इस यस सर, सेशन में जैसे कि पहले ही हम लोग बता चुके हैं कि
इस सेशन के हमारे एक्सपर्ट्स बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी से हैं, डिपार्टमेंट ऑफ साइकोलॉजी फैकल्टी ऑफ सोशल साइंस से। और मैं आपको बताऊं कि ये सेशन काफ़ी फ्रूटफुल और यूजफुल होने जा रहा है आप लोगों के लिए, क्योंकि वो रिसर्च मेथड में उनकी काफ़ी गति है, जिस एरिया में मेथडोलॉजी में बात करते हैं उसको, वो मल्टीवेरिएट जो एडवांस स्टेटिस्टिक्स है कुछ ऐसे एरिया में जिसमें कि मतलब आप लोगों के लिए तो काफ़ी बेनिफिशियल होगा जो भी हमारे पार्टिसिपेंट हैं, जैसे फैक्टर एनालिसिस के कुछ क्वेश्चंस हैं जो कि जनरली हम क्लासेस में बात नहीं करते हैं, और पाथ एनालिसिस और तो इस तरह से कुछ ही हम लोग करेंगे जिससे कि जो एडवांस और रिसेंट डेवलपमेंट है वो आप लोग तक पहुंचे, जो कि आपके सिलेबस में नहीं है, लेकिन अगर आप पीएचडी कर रहे हैं और आप पी जी स्टूडेंट हैं तो अब आपको अवेयर होना चाहिए इन सब चीज़ों से, कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसके लिए आपको हम लोगों ने गाइड किया है, बस थोड़ी ही देर में वो जुड़ ही रहे हैं और हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। कर लिया हूँ धनंजय जी। सर सर अभी पता चला इसीलिए मुझे लगा कि मैं सूचित कर दूं। जी जी सर थैंक यू। सर आप अपना स्क्रीन शेयर भी करेंगे जी? आप अपना स्क्रीन शेयर करना चाहेंगे? हाँ हाँ जरूर जरूर, तभी तो हाँ हम लोगों ने सर आपको आपको को होस्ट बना दिया है, तो यू कैन शेयर योर वो स्क्रीन सर। अच्छा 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 ठीक ठीक जी जी सर। तो नाउ we are going to begin this session. As I have earlier said in my delivery, the resource person of this session is Dr. Rakesh Pandey. He is professor, Department of Psychology in Social Science Faculty, Banaras Hindu University, Varanasi. He is former head, Department of Psychology, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी वाराणसी। प्रोफेसर राकेश पांडे ऑब्टेंड हिज ग्रेजुएशन एंड पीजी डिग्री फ्रॉम बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी एंड ही आल्सो ऑब्टेंड हिज पीएचडी डिग्री फ्रॉम द डिपार्टमेंट ऑफ साइकोलॉजी बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी वाराणसी। ही हैज मोर देन 23 इयर्स ऑफ टीचिंग एक्सपीरियंसेस इन अंडर ग्रेजुएशन पीजी एंड अदर क्लासेस। ही हैज पब्लिश्ड 83 research papers up to now, in which most of the research papers are in very prestigious international journals, and he has published 3 book chapters in editorial volume, and he has published more than 20 tests and scales of report in assessment. His research impact is quite impressive and very good. Citation this factor is 50 and its factor is 5.4 for that is pretty good, and pretty good citation like H index and G index. So he has published papers in conference and symposium. More than 70 papers are there. He has organized a total 9 conferences and symposia, in which 7 are international and 2 are national conferences. He has adopted, as I have earlier said, he has adopted 20 tests and developed. He has supervised 13 doctoral PhD doctoral students, and now presently 3 students are enrolled. He also supervised 21 PG students and 1 PG diploma students. He has completed many research projects, and at least 7 research projects have been completed by him. I would like to say that in among seven, most of them are international. 6
research projects are international. One research project is national, supported by I would also like to रंजन जी, आपकी आवाज कम आ रही है. मैं जब केवल जोर से बोल दीजिएगा कि जब मुझे शुरू करना है. हाँ, आपकी आवाज कम आ रही है. आप सुना रहे हैं? हेलो. सो ही हैज कोलैबोरेटेड विद किंग्स कॉलेज यूनिवर्सिटी लंदन यूके एंड ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी यूके. So, friends, with these words and with this note, I would like to request Professor Rakesh Pandeyji to start his presentation. We, on behalf of the department and myself, I welcome you, sir, to please present your delivery. Professor Rakesh Pandey, sir. Sir, please, you start your presentation. Thank you. Thank you very much. I could not hear much, but I am sure that you might have appreciated me. Therefore, I am really thankful to you for your kind words. And I am thankful to Honorable Head of the Department, Professor Anumuti Ji, for considering me. And I think that many students from college will also be there, and many of them will be comfortable in Hindi. So I will be speaking largely in Hindi, except the terms. Yes, sir. Am I audible, Dhananjay ji, to the audience? Yes, sir. You are audible. Yeah. Okay. Yes, sir. Okay. I'm confirming you are audible. With thanks to the organizers, I will not take much time because it is already 2:45, and I was expected to start it at 2:30. PM Saab. So today I will be just trying to introduce the basic concept and terminology of the structural equation modeling, not more than that. But if time will permit and if you will be interested, then after this presentation I can show you some of the models, how they are developed and tested. That we can do at the time of discussion. तो यहां से मैं अब हिंदी में आ रहा हूं. आप सभी को धन्यवाद आयोजकों को. और मैं इसको प्रेजेंटेशन मोड में कर दूं. ये दिख रहा है क्या? नाउ कैन यू सी एनिमेशन? यस सर. ये एनिमेशन दिख रहा है धनंजय जी? जी सर. I hope I am audible. Though there is yes, no question. Yes, sir. So I have deliberately put this animation, and before I will show the jargons of this statistical model that is called structural equation model or structural equation modeling, मैं यहां से शुरू करना चाह रहा हूं. और इसमें आप जो देख रहे हैं तो ये एक तरह का स्ट्रक्चर है. और ये सबसे बड़ा दिक्कत है कि हम कौन सा स्ट्रक्चर मॉडल करते हैं. और आमतौर पे हमारे दिमाग में यही होता है कि कुछ ऐसी चीज होगी तभी स्ट्रक्चर होगा. वास्तव में होती ऐसी ही चीज है, लेकिन दिखती इस रूप में नहीं है, इसलिए हमें वो स्ट्रक्चर दिखता नहीं है. अब मैं ध्यान से आपको कहूंगा देखने के लिए. आप सेंटर में देखें तो एक बड़ी सी बॉल है और उसमें से 3-4 स्टिक्स निकली हुई हैं, और फिर उनसे कुछ दूसरे बॉल्स जुड़े हैं, और फिर उन बॉल में
भी दो तीन स्टिक्स निकली हुई है और उनसे फिर कुछ बाल जुड़े हुए हैं। यदि इन सभी जो बड़े बॉल्स को छोटे बॉल्स को यदि हम वेरिएबल्स मान लें, तो वास्तव में ये वेरिएबल्स एक दूसरे से कैसे रिलेटेड हैं, ये एक्चुअली फिजिकल स्ट्रक्चर है। वैसे ही हमारा स्ट्रक्चरल इक्वेशन मॉडलिंग में भी जो स्ट्रक्चर या स्ट्रक्चरल मॉडल्स होते हैं ऐसे ही होते हैं। तो है क्या, सो हाउ वी कैन डिफाइन स्ट्रक्चर इन स्ट्रक्चरल इक्वेशन मॉडलिंग, इट इज बेसिकली द रिलेशनशिप, द पैटर्न ऑफ रिलेशनशिप अमंग वेरिएबल्स। और फिर से मैं इसको दोहरा रहा हूं क्योंकि ये बेसिक कॉन्सेप्ट यदि क्लियर नहीं होगा तो आगे की चीजें नहीं। तो क्योंकि स्ट्रक्चरल इक्वेशन मॉडलिंग की बात करने जा रहे हैं और स्ट्रक्चर क्या है ये पता ही नहीं है, तो स्ट्रक्चर क्या है फिर से देखिए, यहाँ तो ये स्ट्रक्चर दिख रहा है आपको, इसलिए क्योंकि ऐसी ही चीजें हम सीखते हुए आए हैं कि यही स्ट्रक्चर होते हैं, एक तरह का ढांचा है, तमाम तरह के गोले और उसमें रॉड है एक दूसरे से जुड़े हैं, ये एक स्ट्रक्चर है पर्टिकुलर। इसको कुछ बहुत से लोग जो साइंस बैकग्राउंड से होंगे तो कहेंगे कि ये किसी पर्टिकुलर केमिकल कंपाउंड का स्ट्रक्चर डिमोन्स्ट्रेट किया गया है, दैट मे बी एंड दैट मे नॉट बी, बट व्हाट आई वांट टू एम्फसाइज हियर, जो मैं यहाँ कहना चाह रहा हूँ वो ये है कि जिस तरह से ये स्ट्रक्चर है वैसे ही हमारा साइकोलॉजी में भी जो हम स्ट्रक्चर्स बनाते हैं वो ऐसे ही होते हैं। अंतर क्या है कि ये जो फिजिकल बॉल्स दिख रहे हैं, ये फिजिकल बॉल्स बेसिकली एब्स्ट्रैक्ट कंस्ट्रक्ट्स होते हैं दैट वी कॉल वेरिएबल। वेरिएबल्स जो है वो जनरली लेटेंट होते हैं, जिन्हें हम जैसे इंटेलिजेंस, वी हैव नेवर सीन इंटेलिजेंस, सपोज द बिग बॉल इन बिटवीन दिस मॉडल इज इंटेलिजेंस, और उससे जुड़े जो तीन बॉल हैं वो हमारे रीजनिंग, मेमोरी और लर्निंग को रिप्रेजेंट करते हैं। देन व्हाट वी विल से दैट दिस बिग बॉल दैट इज इंटेलिजेंस is determining my level of reasoning, my level of learning, my level of memory, which in turn, आप देखिए ये तीनों बॉल जिसको मैंने अभी learning, memory और reasoning कहा, वो भी फिर किसी दूसरे बॉल से जुड़े हैं। Those very balls are also, you will have to assume here कि वो भी कुछ variables हैं। अब वो लर्निंग कुछ और वेरिएबल्स को डिटरमाइन कर रहा है, रीजनिंग कुछ और वेरिएबल्स को डिटरमाइन कर रहा है, और फिर देखें आपस में जुड़े हुए भी हैं, ये एक दूसरे को भी डिटरमाइन कर रहे हैं। तो इस तरह का जब हम वेरिएबल्स के रिलेशनशिप और जो हम करते आए हैं अभी आप, और ये मैं मान के चल रहा हूँ कि आप रिग्रेशन और एनोवा जैसे चीजों से परिचित हैं, तो ये बेसिकली जैसे हम रिग्रेशन में 4-5-3 प्रेडिक्टर्स लेते हैं और उन प्रेडिक्टर्स को हम एक क्राइटेरियन वेरिएबल को प्रेडिक्ट करने में यूज करते हैं, और यदि उसको मॉडल के रूप में दिखाना हो जैसे ये पिक्टोरियल है, तो उन चारों वेरिएबल्स को मैं चार बक्से में दिखाऊं और हर बक्से को एक तीर से क्राइटेरियन वेरिएबल से जोड़, और यदि उसको इस रूप में देखना हो तो क्राइटेरियन वेरिएबल एक बॉल का गोला है इस तरह का जैसा ये गोल बॉल है, और बाकी छोटे छोटे चार बॉल हैं और ये किसी रॉड से उस बड़े बॉल से जुड़े हैं, ये रिग्रेशन मॉडल है एंड दैट इज वन स्ट्रक्चर। इसी तरह से यह जो स्ट्रक्चरल इक्वेशन मॉडलिंग है, बहुत ब्रीफ में कहें, सो इट प्रोवाइड्स, इट इज अ सेट ऑफ स्टैटिस्टिकल प्रोसीजर्स, ठीक है, या दिस इज ए स्टैटिस्टिकल पैराडाइम इन इटसेल्फ दैट अलाउज अस टू टेस्ट दिस और दिस टाइप्स ऑफ रिलेशनशिप मॉडल्स, एंड दीज रिलेशनशिप मॉडल्स आर बेसिकली कॉल्ड स्ट्रक्चर्स। देयरफॉर वी टेस्ट स्ट्रक्चरल रिलेशनशिप्स यूजिंग this particular statistical paradigm which is called structural equation modeling, and since we are testing the structural relationship therefore is this name structural equation modeling. So mujhe lag raha hai ki ek basic idea ho gaya hoga, and I will be introducing only the basic terms, and I will start with
some formal definition of SEM. So it is very basic and elementary. And if the need of the participant आपकी आवश्यकता इससे अधिक की होगी तो कृपया मुझे बताइएगा. तो मैं अब आगे बढ़ता हूँ. What is structural equation model? यहां से डेफिनेशन करता हूं. बहुत सरल तरीके से देखें तो हम इनको आप जो पुराने स्टेटिस्टिक्स हैं उनके आधार पर डिफाइन करें तो स्ट्रक्चरल इक्वेशन मॉडलिंग को आप बेसिकली फैक्टर एनालिसिस मल्टीपल रिग्रेशन एनालिसिस के हाइब्रिड मॉडल के रूप में देख सकते हैं. सो इट इज ए कॉम्बिनेशन ऑफ स्टेटिस्टिकल टेक्निक्स सच एज फैक्टर एनालिसिस मल्टीपल रिग्रेशन एनालिसिस. तो कोई ऐसी चीज हो जहां एक ही साथ हम फैक्टर एनालिसिस भी कर लें और मल्टीपल रिग्रेशन और दोनों साथ साथ हो रहे हो तो ऐसे मॉडल को हम स्ट्रक्चरल इक्वेशन मॉडल और ऐसे टेक्निक को हम कहेंगे. व्हेन वी आर टेस्टिंग दोज मॉडल्स द टेक्निक और द प्रोसीजर और द प्रोसेस ऑफ डूइंग दैट विल बी कॉल्ड स्ट्रक्चरल इक्वेशन मॉडलिंग. उसको करने की जो प्रक्रिया है वो स्ट्रक्चरल इक्वेशन मॉडलिंग. और केवल यही ऐसा नहीं, इट इंक्लूड्स अदर स्पेशलाइज्ड वर्जन्स ऑफ स्टैटिस्टिकल मेथड्स लाइक एनोवा एनकोवा. इन सब को भी हम स्ट्रक्चरल इक्वेशन मॉडल्स में मॉडल कर सकते हैं. और ध्यान रखिएगा ये आपको कोई कंफ्यूजन नहीं क्रिएट करेगा जब आप मेरी शुरू की स्लाइड की परिभाषा याद रखेंगे कि स्ट्रक्चरल मॉडल्स मींस हाउ सम वेरिएबल्स आर रिलेटेड विद अदर वेरिएबल्स और हाउ वेरिएबल्स आर रिलेटेड अमॉन्ग देमसेल्व्स. यह जो उनका परस्पर संबंध का चित्रण है वही बेसिकली स्ट्रक्चर है. तो इस तरह से स्ट्रक्चरल इक्वेशन मॉडलिंग एनालिसिस ऑफ वेरिएंस मल्टीपल रिग्रेशन एनालिसिस ऑफ कोवेरिएंस ऐसी टेक्निक्स का एक हाइब्रिड मॉडल है जिसमें हम इनको ऐसे मॉडल्स को साथ साथ टेस्ट करते हैं. और ध्यान रखिए इसीलिए मैं जब अपने को सीख रहा था तो मैं इसको स्ट्रक्चरल इक्वेशन मॉडल नहीं कहता था और अभी भी आपसे मैं कहूंगा कॉल इट साइमल्टेनियस इक्वेशन मॉडलिंग. हम एक साथ कई स्ट्रक्चर्स को टेस्ट करते हैं और मॉडल करते हैं साइमल्टेनियसली साथ साथ और यही इसकी खूबी है. सो दिस इज ए हाइब्रिड और कॉम्बिनेशन ऑफ दीज टेक्निक्स. बट अगली बात क्या है कि इट अलाउस मल्टी लेवल एनालिसिस और साइमल्टेनियस मल्टीपल रिग्रेशन एनालिसिस एंड एनोवा. तो आप एक बार में एक रिग्रेशन करते हैं लेकिन SEM से आप कई रिग्रेशन मॉडल्स को एक ही साथ टेस्ट करते हैं एंड दिस इज द ब्यूटी ऑफ दिस स्टैटिस्टिकल टेक्निक. अदरवाइज इट इज वेरी सिमिलर टू रिग्रेशन एनालिसिस एंड अदर स्टैटिस्टिकल टेक्निक्स दैट आई हैव. तो फिर से इसको परिभाषित करने मेरी हमेशा से यह डिमेरिट है कि मैं चाहता हूं कि पहले कॉन्सेप्ट क्लियर हो तो थोड़ा क्षमा कीजिएगा. इसको ध्यान से देखें. मैं फिर से कह रहा हूं अब उद्देश्य के आधार पर यदि परिभाषित करें तो स्ट्रक्चरल इक्वेशन मॉडल क्या है. तो इसका मूल उद्देश्य है एक या एक से अधिक IV और एक या एक से अधिक DV डिपेंडेंट वेरिएबल्स के बीच जो परस्पर संबंध है उस संबंध को जांचना उसका परीक्षण करना वो संबंध किस हद तक सही बैठ रहा है इसकी जांच करना जो स्टैटिस्टिकल मॉडल इस सुविधा को प्रदान करता है दैट इज कॉल्ड स्ट्रक्चरल इक्वेशन मॉडलिंग. और इस तरह की जो SEM है स्ट्रक्चरल मॉडलिंग वो हम दो तरीके से कर सकते हैं. एक या तो एक सैंपल या कई सैंपल्स पे हम मॉडल्स को टेस्ट करें. तो जब हम एक सैंपल या कई सैंपल पे SEM मॉडल्स को टेस्ट करते हैं तो दैट इज कॉल्ड क्रॉस सेक्शनल SEM मॉडलिंग. लेकिन दूसरा ऑप्शन भी है कि हम एक ही सैंपल को ओवर सेवरल ओकेजंस टाइम के आधार पे कई बार रेप्लिकेट करते हैं उसी मॉडल को टेस्ट करते हैं और डेटा कलेक्ट करते हैं देन दैट इज लॉन्गिट्यूडनल वर्जन ऑफ द SEM. एंड सॉरी
और जनरली आप यदि लिटरेचर में देखेंगे तो इसको हम कहते हैं ग्रोथ कर्व मॉडलिंग। तो किस तरह से, तो जब हम कोई डेवलपमेंटल फिनोमिना को स्ट्रक्चरल इक्वेशन मॉडल में स्टडी करना चाहते हैं तो जनरली ग्रोथ कर्व मॉडलिंग को हम यूज करते हैं। मेरा आज का जो इंट्रोडक्शन है वो ACM के बेसिक कॉन्सेप्ट्स और इसके केवल दो एप्लीकेशंस, जिसको एक को कहते हैं पाथ एनालिसिस और दूसरे को कहते हैं कन्फर्मेटरी फैक्टर एनालिसिस, मात्र इनके इंट्रोडक्शन तक सीमित है। ये कैसे किए जाते हैं दोनों, यदि जरूरत होगी तो मैं आगे बताऊंगा, या यदि हमारे आयोजक मुझे और समय कभी देंगे तो मैं उसे अवश्य करना चाहूंगा। फिर मैं अभी उन्हीं चीजों को दोहरा रहा हूं। तो बेसिकली आपको मैंने कहा कि ये मल्टीपल स्टेटिस्टिक्स के कॉम्बिनेशंस के रूप में देखा जा सकता है या हाइब्रिड मॉडल, लेकिन जो मेन मॉडल है वो एक तरह से मल्टीपल रिग्रेशन मॉडल ही है और उसी का इसे आप एक्सटेंशन समझ सकते हैं। एक तरह से ये रिग्रेशन की तरह ही काम करता है, बट है क्या कि हम साइमल्टेनियसली कई रिग्रेशन मॉडल्स को टेस्ट करते हैं। बट इट डजंट मीन दैट इफ यू विल टेस्ट ओनली वन रिग्रेशन मॉडल यूजिंग दिस मेथड देन दैट विल नॉट बी कॉल्ड स्ट्रक्चरल इक्वेशन मॉडल, तब भी वो ACM ही कहा जाएगा। But ACM allows us to test more than one regression models simultaneously. So the purpose of ACM is very similar to multiple regression. But this is being done by ACM in a more powerful way. How we can model interactions? अब यदि आप and in the same model, remember we are doing all the things same and together. Otherwise आप कह सकते हैं कि सर इंटरेक्शंस तो हम हायरार्किकल मल्टीपल रिग्रेशन से कर लेते हैं, उसमें प्रोडक्ट टर्म यूज कर लेते हैं। यस यू कैन डू, बट वी कैन डू दिस साइमल्टेनियसली। उसी तरह से लीनियरिटी इज वन ऑफ द बेसिक अजम्पशंस ऑफ मल्टीपल रिग्रेशन एनालिसिस, बट ACM अलाउज अस टू हैंडल इवन नॉन लीनियरिटीज ऑल्सो। उसी तरह से if independent variables are correlated in multiple regression, that is often called, इसे अक्सर हम कहते हैं कि problem of collinearity, multicollinearity, and that is not allowed. आप यदि regression से परिचित होंगे तो tolerance या ऐसे बहुत से measure हैं, एक सीमा तक यदि independent variables correlated हैं तब हम रिग्रेशन कर पाते हैं। अदरवाइज यदि रिग्रेशन करें तो वो रिग्रेशन बहुत मीनिंगफुल इंफॉर्मेशन नहीं देता है। बट द ब्यूटी ऑफ ACM इज दैट वी कैन अलाउ द स्टडी ऑफ इवन कोरिलेटेड इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स। उसी तरह से रिग्रेशन में जिस प्रेडिक्टर को हम यूज करते हैं उसको किसी न किसी साइकोमेट्रिक टूल या किसी टूल से मेजर करते हैं, डिपेंडेंट वेरिएबल को भी मेजर करते हैं, एंड मेजरमेंट इज ऑलवेज एसोसिएटेड विद सम मेजरमेंट एरर्स। एरर्स आर इनएविटेबल इन मेजरमेंट, अवश्यंभावी हैं, एरर होंगे ही, लेकिन उन एरर्स को हम रिग्रेशन में जो सिंपल मल्टीपल रिग्रेशन करते हैं नहीं कर सकते हैं, बट इन ACM वी कैन मॉडल दोज मेजरमेंट एरर्स ऑल्सो। उसी तरह से एरर्स के कोरिलेशन को भी हम इसमें अलाउ कर सकते हैं, और साथ ही अभी तक जो हम मल्टीपल रिग्रेशन करते हैं उसके लिए सारे वेरिएबल्स डायरेक्टली मेजर्ड वेरिएबल्स होने चाहिए, जिन्हें हम ऑब्जर्व्ड वेरिएबल्स कहेंगे, मैनिफेस्ट वेरिएबल्स, आगे मैं डिफाइन करूंगा। लेकिन ACM में आप लेटेंट वेरिएबल्स जैसे फैक्टर, उनको भी आप एक प्रेडिक्टर के रूप में यूज कर सकते हैं। और दूसरी चीज है कि उसी तरह से आप लेटेंट डिपेंडेंट वेरिएबल्स को भी कर सकते हैं। दिस इज नॉट पॉसिबल इन सिंपल मल्टीपल रिग्रेशन एनालिसिस। सो ACM इज वेरी सिमिलर टू मल्टीपल रिग्रेशन एनालिसिस, बट इट गोज बियॉन्ड दैट, इट प्रोवाइड्स सम मोर फंक्शनलिटीज और इट एड्स सम मोर फंक्शनलिटीज। तो आप ऐसे देखें तो कहेंगे कि साहब मल्टीपल रिग्रेशन एनालिसिस में यदि हम कुछ और फंक्शंस ऐड कर दें जैसे मैंने जो अभी दिखाया है आपको, तो यही रिग्रेशन एक तरह से स्ट्रक्चरल इक्वेशन मॉडलिंग की टेक्निक बन जाएगी। तो इस तरह से आप देखें
तो हम करते बेसिकली रिग्रेशन पाथ एनालिसिस फैक्टर एनालिसिस ही हैं, और यदि ग्रोथ मॉडलिंग करते हैं तो एक तरह की टाइम सीरीज एनालिसिस करते हैं या एनालिसिस ऑफ कोवेरियंस करते हैं, बट इट इज डन इन ए मोर पावरफुल वे. सो स्ट्रक्चरल इक्वेशन मॉडलिंग, आई एम डिफाइनिंग इट अगेन, मैं इसे फिर से परिभाषित कर रहा हूँ, तो इट इज ए मोर पावरफुल अल्टरनेटिव टू मल्टीपल रिग्रेशन, path analysis, factor analysis, and so on and so forth. उल्टे तरीके से कहें, then SEM, आप चाहें तो structural equation model को एक बड़ा model समझें, बृहद model समझें, and then path analysis, factor analysis, and multiple regression, they are special cases, एक छोटे छोटे टुकड़े या part है उसके. और बहुत उसमें कहें तो बेसिकली एक जनरल लीनियर मॉडल है, और उसी जनरल लीनियर मॉडल का पार्ट मल्टीपल रिग्रेशन एनालिसिस भी है और स्ट्रक्चरल इक्वेशन मॉडलिंग भी है. तो यहाँ पे कुछ वैकल्पिक नाम बता रहा हूं जिससे आपको कोई कंफ्यूजन न हो, और इसी स्लाइड पे रुकूंगा कि आप कभी कुछ पूछना चाहें तो पूछ लेंगे. कोवेरियंस स्ट्रक्चर मॉडल्स क्यों कहते हैं, आप मेरे उस पहले चित्र को जिस स्लाइड पे मेरा नाम पता लिखा था उसको ध्यान से देखें. तो कोवेरियंस क्या होता है, व्हेन टू थिंग्स वेरी टुगेदर. यदि एक पेन को लें और आप हाथ में उंगली से बीच से पकड़े, यदि पेन के एक साथ नीचे करेंगे तो पेन का दूसरा सिरा ऊपर जाएगा, तो आप कहेंगे दी, और यदि पेन के एक सिरे को एक वेरिएबल और दूसरे को दूसरा वेरिएबल कहें तो देन यू कैन से दैट दीज टू वेरिएबल्स आर कोवेरिंग. और ऐसे ही ढेर सारे वेरिएबल्स का जो कोवेरिएशन है उसका हम रिलेशनशिप इसमें देखते हैं, देयरफॉर इट इज कॉल्ड कोवेरियंस स्ट्रक्चर मॉडल. ये लेटेंट वेरिएबल मॉडल्स भी इनको हम कहते हैं, SEM के सब वैकल्पिक नाम है. लेटेंट वेरिएबल मॉडल्स क्यों कहते हैं, क्योंकि इसमें हम फैक्टर, जैसे फैक्टर जो है ऑब्जर्व्ड नहीं होता है, वी हैव मेजर्ड सेवरल रिस्पॉन्सेज ऑन सर्टेन आइटम्स, और उसमें हमें दो फैक्टर मिले, फैक्टर वन फैक्टर टू, वी हैव नॉट डायरेक्टली मेजर्ड फैक्टर वन फैक्टर टू. हम लोग मेजर क्या किए हैं, आइटम 1 to 10 उस पे रिस्पॉन्स है, लेकिन हम लेटेंट वेरिएबल्स फैक्टर हैं, तो वैसे फैक्टर्स को भी हम इंक्लूड कर सकते हैं. इट इज ऑल्सो कॉल्ड, ये जोरस कॉग नाम के साइंटिस्ट थे, उन्होंने ये नाम दिया था लिसरल, लीनियर स्ट्रक्चरल रिलेशनशिप मॉडल, ये लिसरल का फुल फॉर्म है. एंड फॉर्चुनेटली देर इज ए सॉफ्टवेयर ऑल्सो फॉर डूइंग SEM दैट इज कॉल्ड लिसरल. उसी तरह से इसको हम स्ट्रक्चरल इक्वेशंस विथ लेटेंट वेरिएबल्स भी नाम दे सकते हैं. और एक पॉपुलर टूल है EMOS, जो SPSS का एडॉन है, वह भी उसका एक वैकल्पिक नाम है, एनालिसिस ऑफ मोमेंट स्ट्रक्चर मॉडल्स. और यहाँ पे आप सभी विद्यार्थियों के लिए मोमेंट का अर्थ बताना चाहूंगा. मोमेंट का अर्थ होता है कि जैसे मान लीजिए हमने x माइनस x बार किया तो ये फर्स्ट मोमेंट कहा जाता है. यदि x माइनस x बार का स्क्वायर कर दिया तो ये सेकंड मोमेंट हो गया. तो समेशन x माइनस x बार इज फर्स्ट मोमेंट, समेशन x माइनस x बार होल स्क्वायर सेकंड मोमेंट. तो ऐसे ही आप ध्यान से देखें तो जो हमने पहला पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन किया था उसमें आप वेरिएबल्स को एज्यूम कर लें तो ये वेरिएबल्स के वेरिएंस और कोवेरिएंस के रिलेशनशिप को ही देखता है, एंड देयरफॉर इट इज आल्सो कॉल्ड एनालिसिस ऑफ मोमेंट स्ट्रक्चर मॉडल्स. यहाँ तक तो हुआ मेरा प्रयास था कि ये है क्या आप जाने. इफ देयर इज एनी क्वेश्चन आई वुड बी हैप्पी टू आंसर एट दिस स्टेज. मेरा ख्याल है सर हम लोग आगे बढ़े. जी, आपकी आवाज मुझे बहुत कम सुनाई दे रही है. क्या बात है. हम लोग सर आगे कंटिन्यू करें सभी. आपकी आवाज एकदम स्पष्ट सुनाई दे रही है सर. जरूर होगी क्योंकि मैं तेज बोलता हूँ. नहीं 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 सर. सर ठीक ठीक, चलिए थैंक यू.
थैंक यू। अब ऐसे ही मैं बेसिक्स पे हूँ, यदि कहीं भी जरूरत हो कि नहीं इस बेसिक से हट के कुछ करके दिखाया जाए, यू कैन आस्क मी, आई कैन शिफ्ट एट एनी मोमेंट, देयर इज नो नीड फॉर प्रिपरेशन। नहीं नहीं सर, ठीक है सर, अभी बढ़िया, बेसिक्स बहुत जरूरी। तो ये जो स्ट्रक्चरल इक्वेशन मॉडल है, बेसिकली ये दो इसके की एस्पेक्ट्स हैं जिनको ये कन्वे करता है। पहला है कि हम कुछ कॉजल प्रोसेसेस या कॉजल रिलेशनशिप्स इनको स्टडी करते हैं। तो जैसे एक वेरिएबल से हम तीर खींचते हैं और कई वेरिएबल्स की तरफ ले जाएं, या उल्टा कई वेरिएबल से एक एक तीर एक वेरिएबल डिपेंडेंट पे ले आए, तो ये क्या है, डायरेक्शन ऑफ रिलेशनशिप बताता है। सो कॉजल प्रोसेसेस अंडर स्टडी आर रिप्रेजेंटेड बाय अ सीरीज ऑफ स्ट्रक्चरल इक्वेशंस, और वो स्ट्रक्चरल इक्वेशंस रेग्रेशन इक्वेशंस हो सकते हैं, फैक्टर एनालिसिस वाले इक्वेशंस हो सकते हैं। इक्वेशन हमेशा होगा तो देयर विल बी वन लेफ्ट हैंड साइड एंड वन राइट हैंड साइड। और दूसरी खूबसूरती यह है कि वी कैन रिप्रेजेंट दिस स्ट्रक्चरल रिलेशंस पिक्टोरियली, दिस कैन बी मॉडल पिक्टोरियली। और इससे क्या होता है, और जनरली इसीलिए डोंट कंफ्यूज दैट इफ यू विल नॉट draw some picture of the model, then it will not be structural equation model. Basically, वो equations हैं, और जो बहुत अच्छे सॉफ्टवेयर हैं, जैसे वो सबसे बढ़िया सॉफ्टवेयर जो माना जाता है structural equation modeling के लिए, वो M plus है। M plus के जो users हैं, आप कभी M plus users के interactions को देखें, तो या रिसर्च गेट पे आप सर्च करें एम प्लस वालों को, तो कहते हैं कि एमओएस इज यूज्ड बाय इडियट्स, एंड दे आर ट्रू। इडियट्स का यहाँ अर्थ ये है कि जो लोग स्टेटिस्टिक्स बहुत नहीं जानते हैं, तो हम लोग बहुत कमजोर हैं स्टेटिस्टिक्स में, इसलिए हम एमओएस यूज करते हैं। और एमओएस क्या करता है कि मुझे इक्वेशन लिखने के लिए नहीं कहता है, मैं चित्र बनाता हूँ और उस चित्र से इक्वेशन लिख लेता है। बट बेसिकली दिस प्रोसीजर टेस्ट ओनली द इक्वेशंस एंड नॉट द मॉडल। सो मॉडल इज वन अल्टरनेटिव वे टू रिप्रेजेंट दोज इक्वेशंस। एम प्लस में हम सीधे इक्वेशंस लिखते हैं, जैसे y इज इक्वल टू ए प्लस बी एक्स, दिस विल बी वन इक्वेशन। यू राइट ऑल द इक्वेशंस एंड रन द सॉफ्टवेयर, इट विल टेस्ट द स्ट्रक्चरल इक्वेशन मॉडल। लेकिन इसकी एक खूबसूरती है कि हम उन एब्स्ट्रैक्ट थ्योरेटिकली कॉम्प्लेक्स रिग्रेशन इक्वेशंस मॉडल्स को पिक्टोरियली रिप्रेजेंट करते हैं, जो हमारे आप जैसे जो साइकोलॉजी के नॉन स्टेटिस्टिक्स बैकग्राउंड के लोग हैं उनके लिए अच्छा होता है। तो ये दो इसके मेजर एस्पेक्ट्स हैं। और एक चीज अंतिम याद दिला दूं कि इसमें हम जो डायरेक्टली मेजर्ड वेरिएबल्स हैं, जिन्हें हम क्वेश्चनायर सर्वे एक्सपेरिमेंट से मेजर करते हैं, वो और साथ साथ अनऑब्जर्व्ड वेरिएबल्स, जैसे उन्हीं के रिलेशनशिप के आधार पे हम कोई फैक्टर भी पहचान ले, तो हम ऑब्जर्व्ड और अनऑब्जर्व्ड वेरिएबल्स दोनों के एक साथ रखते हुए रिलेशनशिप को दिखा सकते हैं। ठीक है, तो सार संक्षेप में कहें तो स्ट्रक्चरल इक्वेशन मॉडलिंग भी एक तरह की मल्टीवेरिएट स्टैटिस्टिकल प्रोसीजर ही है, जो यह अलाउ करता है, जिसमें हम अ सेट ऑफ वेरिएंसेस एंड कोवेरिएंस, किसी कोवेरिएंस मैट्रिक्स में जो कोवेरिएंस का सेट है और वेरिएंस का सेट है, इनको हम एक साथ इनके पर्टिकुलर रिलेशनशिप को एनालाइज कर पाते हैं। यह एक संक्षिप्त में कैसे हम स्ट्रक्चरल मॉडलिंग में काम करते हैं, ये मैंने सरल तरीके से बताने की कोशिश की है। तो सबसे पहले क्या है कि हम एक मॉडल बनाते हैं, और हम पिक्टोरियल पे ही चलेंगे, क्योंकि हमारे साइकोलॉजी के लोगों के लिए, बट ध्यान रखना है कि ये चित्र वाला नहीं मॉडल है, उस चित्र से जो रिग्रेशन या दूसरे इक्वेशंस बनते हैं वो इम्पोर्टेंट है, एंड वी टेस्ट साइमल्टेनियसली सेवरल सच इक्वेशंस। तो सबसे पहला काम ये है कि जो वेरिएबल्स हमारे स्टडी में हैं, वो एक दूसरे से कैसे रिलेट करेंगे, हम अपने विश्वास अवधारणा अथवा पूर्व के सिद्धांत के आधार पे अपने
शोध अनुभव के आधार पर पहले उस मॉडल के में उनके रिलेशनशिप को डिफाइन करते हैं कि जैसे कौन कौन से आईवीज किस किस टीबी को प्रेडिक्ट करेंगे, और इस तरह से हम एक तरह का पाथ डायग्राम या मेजरमेंट मॉडल बनाते हैं। मैं आगे मेजरमेंट मॉडल डिफाइन करूंगी। जनरली आप यहाँ समझ लें कि पाथ एनालिसिस मॉडल और मेजरमेंट मॉडल मतलब कंफर्मेटरी फैक्टर एनालिसिस। तो इस तरह का सबसे पहले हम यह पाथ मॉडल अथवा मेजरमेंट मॉडल अथवा बनाते हैं अपने अवधारणाओं, मान्यताओं, विश्वास और पूर्व शोध के आधार पर। धनंजय जी, आप कुछ कह तो नहीं रहे हैं? टेस्ट कि जो वेरिएंस कोवेरिएंस हमारे ऑब्जर्व डेटा सेट में मिल रहा है, वो हमने जो पहले स्टेप पे जो मॉडल हाइपोथेसाइज किया अपने पूर्व के सिद्धांत तत्व अपने बिलीव के आधार पे, उससे वो मेल खा रहा है कि नहीं। और इसके लिए हम ढेर सारे कुछ रिजल्ट्स ऑब्टेन करते हैं यूजिंग सम एनालिसिस, जिसमें मॉडल फिट इंडिसेस, पैरामीटर एस्टिमेट्स ये मिलते हैं, और इन मॉडल फिट एस्टिमेट्स, पैरामीटर एस्टिमेट्स के आधार पे हम यह डिसाइड करते हैं कि जो मॉडल हमने यहाँ पहले स्टेप पे हाइपोथेसाइज किया था वो हमारे डेटा में जो वेरिएंस को वेरिएंस मिल रहा है उससे मैच कर रहा है या नहीं, उससे फिट कर रहा है कि नहीं। इफ इट इज ए गुड फिट देन वी एक्सेप्ट द मॉडल, अदरवाइज वी रिजेक्ट इट। तो ये सबसे सरल तरीका है रिग्रेशन स्ट्रक्चरल इक्वेशन मॉडलिंग हम कैसे करते हैं। फर्स्ट वी बेस्ड ऑन आवर प्रायर एक्सपीरियंस, थ्योरी, रिसर्च, हम एक मॉडल बनाते हैं। और मॉडल का अर्थ क्या है कि हाउ वेरिएबल्स आर रिलेटेड विद ईच अदर, सारे वेरिएबल्स एक दूसरे से कैसे जुड़े हैं, इनको हम प्रस्तावित करते हैं, उन्हीं को हम चित्र के रूप में दिखा लेते हैं, वही मॉडल हो गया। फिर हम अपने डेटा के वेरिएंस को वेरिएंस को निकालते हैं, फिर एसीएम के एल्गोरिदम को यूज करते हुए हम स्ट्रक्चरल इक्वेशन मॉडल्स को टेस्ट करते हैं, जिसमें परिणाम स्वरूप हमें कुछ गुडनेस ऑफ फिट और कुछ पैरामीटर एस्टिमेट्स, जिनको आप रिग्रेशन कोफिशिएंट या फैक्टर लोडिंग्स कह सकते हैं, ऐसे आंकड़े मिलते हैं। और इन सब के आधार पे अंत में हम तय करते हैं कि हमारा मॉडल फिट था या फिट नहीं। यही बेसिकली स्ट्रक्चरल इक्वेशन मॉडलिंग करने का तरीका है। लेकिन फिर भी आगे बढ़ने से पहले कुछ कॉमन टर्म्स हैं, उन्हें भी हम जाने। यदि ये सारा यह प्रेजेंटेशन आपको केवल इतना ही मदद करेगा कि ये है क्या, और इनके टर्मिनोलॉजी से परिचित हो जाएंगे, जिससे कि आप कभी कोई रिसर्च पेपर पढ़ें तो ये सीएम बेस्ड रिसर्च पेपर्स को पढ़ने में सुविधा होगी, और इससे आप कुछ करना नहीं सीख पाएंगे, वेरी ऑनेस्टली। तो सबसे पहला है मेजर्ड वेरिएबल्स, तो वो इन्हें हम ऑब्जर्व्ड वेरिएबल्स भी कहते हैं, इंडिकेटर्स भी कहते हैं, मैनिफेस्ट वेरिएबल्स भी कहते हैं। और ये वो वेरिएबल्स होते हैं जिन्हें रिसर्चर डायरेक्टली मेजर करता है यूजिंग सम टूल्स, टेक्निक्स लाइक क्वेश्चनार्स और यूजिंग सम एक्सपेरिमेंटल पैराडाइम। और ये जनरली जब हम स्ट्रक्चरल इक्वेशंस या स्ट्रक्चरल मॉडल्स को डायग्रामेटिकली रिप्रेजेंट करेंगे तो जनरली दे आर शोन विद स्क्वायर्स और रेक्टेंगल्स। तो आप स्क्वायर या रेक्टेंगल में उन वेरिएबल्स को दिखाते हैं। तो एक चीज है एसीएम में कि कुछ वेरिएबल्स, अमंग द सेट ऑफ वेरिएबल्स सम वेरिएबल्स विल बी मेजर्ड वेरिएबल्स। उसी तरह से कुछ लेटेंट वेरिएबल्स हैं, लेटेंट वेरिएबल्स आर नॉट ऑब्जर्व्ड वेरिएबल्स, दे आर अनऑब्जर्व्ड वेरिएबल्स इन द मॉडल। तो जैसे फैक्टर्स हैं, तो यदि हम किसी मॉडल में मान लीजिए जैसे रीजनिंग, लर्निंग, मेमोरी, ये इंडिकेटर्स हैं, किसके इंडिकेटर हैं? तो सर इंटेलिजेंस के इंडिकेटर हैं, और इनको हम इंटेलिजेंस से जोड़ देते हैं, देन इंटेलिजेंस इज ए लेटेंट वेरिएबल, इंटेलिजेंस को मेजर नहीं कर पाते हैं हम,
हमेशा मेजर करते हैं रीजनिंग को, लर्निंग को, मेमोरी को। कोई भी टेस्ट देख लीजिए, आईक्यू इज ए लेटेंट वेरिएबल व्हिच इज इन्फर्ड ऑन द बेसिस ऑफ द इंडिकेटर्स ऑफ इंटेलिजेंस लाइक रीजनिंग। तो ये जो फैक्टर्स हैं, जो कंस्ट्रक्ट्स हैं, ये लेटेंट वेरिएबल्स कहे जाते हैं। एंड जनरली कंस्ट्रक्ट्स आर एज्यूम टू डिटरमाइन द वेरिएबल्स। तो हमारा इंटेलिजेंस जो है वो हमारी रीजनिंग, हमारी लर्निंग इनको निर्धारित करता है। और इन अदर वर्ड वी कैन से दैट माय इंटेलिजेंस इज रिफ्लेक्टेड इन माय रीजनिंग, इन माय अदर कॉग्निटिव कैपेसिटीज। और जनरली इन्हें हम ओवल शेप या सर्कल से दिखाते हैं। तो यदि हम जब मॉडल्स बनाएंगे तो जो ऑब्जर्व्ड वेरिएबल्स हैं उन्हें स्क्वायर या रेक्टेंगल में, और जो अनऑब्जर्व्ड वेरिएबल्स लेटेंट वेरिएबल हैं उन्हें। उसी तरह से एरर्स जो हैं, जो हम किसी वेरिएबल को प्रेडिक्ट करते हैं, जैसे यहाँ पे आप इस मॉडल को देखें, यहाँ एससीएस सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस है और ये दो चीजों को निर्धारित कर रहा है, एजुकेशन और यहाँ जो एसईआई है। अब ये जितना प्रेडिक्ट किया एससीएस एजुकेशन को, मान लीजिए एक्स परसेंट प्रेडिक्ट किया और इसका टोटल वेरिएंस मान लीजिए वाई है, तो वाई माइनस एक्स जो बचा वो रेजिडुअल है। एंड दैट रेजिडुअल जो जो हम प्रेडिक्ट नहीं कर पाए वो बेसिकली क्या है, एरर है। तो जनरली एरर इज रिप्रेजेंटेड बाय ई। तो जैसे यहाँ ई वन ई टू ये दो एरर्स दिखाए, ये हैं क्या, लेफ्ट ओवर वेरिएंस आफ्टर प्रेडिक्शन। तो हमने पहले वेरिएबल्स को, डिपेंडेंट वेरिएबल को प्रेडिक्ट करने की कोशिश की ऑन द बेसिस ऑफ आई बी, लेकिन हम हमेशा 100% प्रेडिक्ट नहीं कर पाते हैं। तो जो शेष बच गया वही रेजिडुअल है, उस शेष को हम एरर कहेंगे। लेकिन ये अभी आगे इसको देख लें, अभी ये डिस्टरबेंस में छोड़ रहा हूं, पढ़ने को आप पढ़ लीजिएगा। एक्सोजेनस वेरिएबल्स, वो वेरिएबल जो किसी दूसरे वेरिएबल को प्रेडिक्ट करता है, वेरिएबल्स प्रेडिक्ट अदर वेरिएबल्स बट इज नॉट बीइंग प्रेडिक्टेड बाय एनी वेरिएबल। तो जैसे इस मॉडल को आप ध्यान से देखें तो एसईएस को प्रेडिक्ट करने वाला कोई वेरिएबल नहीं, यदि होता तो इसकी तरफ एक तीर आया होता, एसईएस से दो तीर इधर निकल रहा है, इसका मतलब एसईएस इन दो को प्रेडिक्ट कर रहा है। एसईएस से दो तीर इधर एलिनेशन 1967-71 पे निकल रहा है, यानी ESES in this model is exogenous variable. Why it is exogenous? Because it is predicting other variables but is not being predicted by any variable. दूसरी ओर है endogenous variable. वो variables हैं, जैसे यहाँ ये endogenous variable है alienation. क्यों? Because it is predicted by SES. So a variable that is predicted by another variable, वह variable जो दूसरे variable से जिसका पूर्व कथन किया जा रहा है, तो वैसे variables को हम SEM में endogenous variable कहते हैं। और यह भी ध्यान रखिएगा कि एक endogenous variable दूसरे वेरिएबल को प्रेडिक्ट कर सकता है लेकिन उसके बावजूद वो एक्सोजेनस नहीं होगा। जैसे यहाँ एलिनेशन एंडोजेनस है, क्यों? क्योंकि यह एसईएस से प्रेडिक्ट हो रहा है उसके बावजूद, और ये एलिनेशन यहाँ पर इन देखिए दो चीजों को, एनोमिया और इसको प्रेडिक्ट कर रहा है, उसके बावजूद यह एक्सोजेनस नहीं होगा। सो वंस ए वेरिएबल इज एंडोजेनस even if it predicts some other variable, यदि ये दूसरे वेरिएबल को प्रेडिक्ट कर रहा है तब भी वो एक्सोजेनस नहीं होगा। यानी एक्सोजेनस सिर्फ और सिर्फ वही वेरिएबल मॉडल में कहा जाएगा जो किसी से प्रेडिक्ट न हो रहा हो लेकिन दूसरों को प्रेडिक्ट कर रहा हो। अब डिस्टर्बेंस को समझना है। डिस्टर्बेंस भी देखिए इन दोनों की परिभाषा में देखिए कहीं कोई अंतर है, केवल यहाँ मेजर्ड वेरिएबल है, यहाँ फैक्टर लिख दिया गया है, लेकिन फैक्टर की जगह आप कुछ और भी लिख सकते हैं।
तो बेसिकली डिस्टरबेंस भी एक तरह का एरर है, यह भी अनप्रेडिक्टेड पार्ट ऑफ द वेरिएंस है, वेरिएंस लेफ्ट ओवर आफ्टर प्रेडिक्शन। लेकिन जब ये एरर जो प्रेडिक्शन के बाद बचता है एंडोजेनस वेरिएबल में, जैसे एलिनेशन में, तो आप देखिए D1, D2, डिस्टरबेंस 1, डिस्टरबेंस 2, तो डिस्टरबेंस भी एरर है, और एरर तो एरर है ही है। और ये दोनों ही क्या है कि जब हम किसी वेरिएबल को जितना प्रेडिक्ट कर पाए 100% कभी नहीं कर पाएंगे, तो उस प्रेडिक्शन के बाद जो शेष बच गया जिसे हम प्रेडिक्ट नहीं कर पाए, वह जो शेष है वो एरर है। और यदि वो एक्सोजेनस वेरिएबल्स के साथ जुड़ा है तो उसे हम एरर कहेंगे, और यदि वो एंडोजेनस वेरिएबल के साथ वैसा एरर हो रहा है तो उसे हम डिस्टरबेंस कहते हैं। ये ध्यान रखिएगा, अन्यथा जो रिसर्च पेपर्स और इन्हें आप पढ़ेंगे तो ये बार बार पजल करेगा, ये डिस्टरबेंस क्यों कर रहा है, सर तो बताए थे एरर होता है। सो आई थिंक दीज जार्गन्स ऑफ SEM माइट बी क्लियर टू यू। उसी तरह से ये भी कुछ टर्म्स हैं जो हम आमतौर पे जब कभी भी भाषण देंगे तो यूज करते हैं, डायरेक्ट इफेक्ट। तो जब जनरली ये पाथ एनालिटिक मॉडल्स जो हम बनाते हैं, जिसको हम अभी आगे मैं डिफाइन करूंगा, जिसको स्ट्रक्चरल रिलेशनशिप मॉडल्स कहते हैं, तो डायरेक्ट इफेक्ट क्या है कि वो किसी एक वेरिएबल से जो दूसरा वेरिएबल डायरेक्टली प्रेडिक्ट हो रहा है, बीच में कोई और तीसरा वेरिएबल रिलेशनशिप पे नहीं आ रहा है, तो बेसिकली दे आर रिग्रेशन कोफिशिएंट्स ऑफ डायरेक्ट प्रेडिक्शन। तो जो सीधे सीधे तीर एक वेरिएबल से दूसरे वेरिएबल तक जा रहा है वो डायरेक्ट इफेक्ट है। लेकिन इनडायरेक्ट इफेक्ट जब होगा तो द इफेक्ट ऑफ वन वेरिएबल विल बी थ्रू सम अनदर वेरिएबल। जैसे हमने लिखा है मेडिएटिंग इफेक्ट ऑफ x ऑन y थ्रू m। यदि आप कल्पना करें कि m यहाँ लिखा हुआ है, तो x इज डिटरमाइनिंग द मॉडरेटर, सॉरी मेडिएटर वेरिएबल m, एंड m इज डिटरमाइनिंग द डिपेंडेंट वेरिएबल y। तो x m को निर्धारित कर रहा है, m y को निर्धारित कर रहा है, और इस पाथ से, इस इनडायरेक्ट, डायरेक्ट पाथ क्या होगा, x से y में यदि हम सीधा तीर खींच लेते हैं, इस इनडायरेक्ट पाथ से जो y पे इफेक्ट पड़ रहा है वैसे इफेक्ट को, सो मेडिएटिंग इफेक्ट इज वन एग्जांपल ऑफ इनडायरेक्ट इफेक्ट, देयर मे बी सेवरल अदर एग्जांपल्स ऑफ इनडायरेक्ट। उसी तरह से कंफर्मेटरी फैक्टर एनालिसिस क्या है, तो बेसिकली ये फैक्टर एनालिसिस की ही तरह है, बट द डिफरेंस इज दैट हियर we predefine the factor structure। जैसे हम जो factor analysis, principal component analysis के method से या principal axis method से करते हैं, तो ये exploratory factor analysis है, हमें पता नहीं होता। लेकिन हम यदि पहले से कोई बता दें कि नहीं साहब personality के 5 dimensions होते हैं, extraversion, neuroticism, openness, like that, और यदि इन 5 डायमेंशंस को हम एक फैक्टर एनालिटिक मॉडल में रिप्रेजेंट कर दें पहले से, और फिर देखें कि जो हमारा डेटा है वो इस मॉडल से फिट हो रहा है कि नहीं, तो ऐसे हाइपोथेसिस टेस्टिंग फैक्टर एनालिसिस को कंफर्मेटरी फैक्टर एनालिसिस कहते हैं। सो कंफर्मेटरी फैक्टर एनालिसिस इज बेसिकली ए हाइपोथेसिस टेस्टिंग फैक्टर एनालिसिस। हालांकि इसमें आवश्यक नहीं है, लेकिन आपके लिए इतना ही। उसी तरह से कोवेरियंस स्ट्रक्चर, तो इट इज द स्ट्रक्चर ऑफ द रिलेशनशिप। तो जैसे मान लीजिए x को हमने m से जोड़ा, m को y से जोड़ा, तो यह जो रिलेशनशिप है दैट इज कॉल्ड कोवेरियंस स्ट्रक्चर। और जब हम उसी स्ट्रक्चरल रिलेशनशिप मॉडल में जनरली जब हम रिग्रेशन करते हैं अलग से, तो इंटरसेप्ट्स दिखाते हैं रिग्रेशन। रिग्रेशन लाइन से हम जब ड्रॉ करते हैं तो इंटरसेप्ट्स को दिखाते हैं। आमतौर पे जब हम स्ट्रक्चरल इक्वेशंस मॉडल टेस्ट करते हैं तो इंटरसेप्ट को आमतौर पे हम मॉडल नहीं करते हैं, बट इट कैन बी मॉडल। और जब हम इंटरसेप्ट्स को भी मॉडल करते हैं, जैसे मान लीजिए यदि मिसिंग डेटा हो आपके उसमें, तो बिना इंटरसेप्ट को मॉडल किए
आप मिसिंग डेटा को हैंडल नहीं कर सकते हैं, क्योंकि मिसिंग डेटा को प्रेडिक्ट करने के लिए फुल रेग्रेशन इक्वेशन चाहिए, वाई इज इक्वल टू ए प्लस बी एक्स, और ए क्या है, इंटरसेप्ट है। तो जब तक वो इंटरसेप्ट नहीं होगा तब तक हम मिसिंग वैल्यू को प्रेडिक्ट नहीं कर पाएंगे। तो जब हम वैसे रिलेशनशिप मॉडल या ये सीएम मॉडल दिखाते हैं जिसमें इंटरसेप्ट को भी हम मॉडल में इंक्लूड कर लेते हैं, देन दैट इज कॉल्ड मीन स्ट्रक्चर। तो वो वेरिएंस इज एम्बेडेड इन इट, ऐसा नहीं कि मीन स्ट्रक्चर का मतलब उसमें कोवेरियंस स्ट्रक्चर नहीं है। तो आप मीन स्ट्रक्चर को यूं समझें कि कोवेरियंस स्ट्रक्चर प्लस मॉडलिंग ऑफ इंटरसेप्ट और इंक्लूडिंग द मीन्स, तो ये मॉडल जो है वो मीन स्ट्रक्चर मॉडल। उसी तरह से मॉडल्स को हम, ये सब भाषा है मॉडल्स को कहने के लिए, जैसे आप यहाँ देखे कोवेरियंस स्ट्रक्चर मीन स्ट्रक्चर, वैसे हम मेजरमेंट मॉडल कहते हैं। और हमने शुरू में कहा था, यहाँ मैं दोहरा रहा हूँ, कि जब हम ऐसे मॉडल को बनाएं जिसमें कुछ ऑब्जर्व्ड वेरिएबल्स हो और वो ऑब्जर्व्ड वेरिएबल्स किसी अनऑब्जर्व्ड लेटेंट हिडन वेरिएबल, छिपे हुए वेरिएबल से प्रेडिक्ट हो रहे हो, जैसे इंटेलिजेंस हम देख नहीं पाते हैं, ये हमारे अंदर आपके अंदर एक छिपा हुआ वेरिएबल है, लेकिन इससे हम आपकी रीजनिंग को देख सकते हैं। हम कोई सवाल देते हैं कि मान लीजिए 1, 5, 9, देन व्हाट विल बी द नेक्स्ट नंबर, आप देख रहे हैं 4 का इंक्रीमेंट है, आप कहते हैं 13। सो आई कैन सी योर रीजनिंग, आई कैन मेजर योर रीजनिंग। तो ऑब्जर्व्ड वेरिएबल्स को जब हम लेटेंट वेरिएबल के साथ रिलेशन दिखाते हैं तो रिलेशन कैसा होगा, जनरली लेटेंट वेरिएबल से एरो ऑब्जर्व्ड वेरिएबल्स की ओर जा रहे होंगे। तो ऐसे मॉडल को हम मेजरमेंट मॉडल कहते हैं, और बेसिकली ये कंफर्मेटरी फैक्टर एनालिसिस मॉडल होते हैं, बहुत सरल तरीके से आप समझें। उसी तरह से जो पाथ एनालिसिस मॉडल हैं उनको हम स्ट्रक्चरल मॉडल्स कहते हैं। तो जिसमें हम केवल कुछ आईवीज और डीवीज आपस में कैसे लिंक्ड हैं, इनको जब हम तीर से जोड़ें या इनको इक्वेशन से बताएं, तो ऐसे मॉडल को हम स्ट्रक्चरल मॉडल्स कहेंगे। ठीक है, इनका पूरा नाम है स्ट्रक्चरल रिलेशनशिप मॉडल, और मेजरमेंट मॉडल क्या है, कंफर्मेटरी, और उसके अलावा एक फुल मॉडल, कंप्लीट मॉडल, कभी कभी इसको हम साइमल्टेनियस मॉडल भी कहते हैं। यह एक ऐसा मॉडल है जिसमें मेजरमेंट मॉडल भी रहता है साथ ही साथ, और एक रिलेशनशिप मॉडल भी रहता है, यानी हम कुछ आईवीज और डीवीज के कॉजल रिलेशनशिप को भी दिखा रहे होते हैं, और साथ ही में कोई एक फैक्टर एनालिटिक मॉडल भी रखे होते हैं। उसी तरह से यह जो स्ट्रक्चरल मॉडल है, इसमें फैक्टर सीएफए मॉडल में यानी मेजरमेंट मॉडल में ये दोनों टर्म जनरली आपको नहीं मिलेंगे, रिकर्सिव मॉडल, नॉन रिकर्सिव मॉडल। तो जो सीएफए होता है वो हमेशा रिकर्सिव मॉडल ही होता है। रिकर्सिव मॉडल क्या होते हैं, वैसे मॉडल्स जिसमें हमेशा यूनिडायरेक्शनल कॉजेशन होगा, और इसको आप जो है कोवेरियंस के बाई डायरेक्शनल से कंफ्यूज मत कीजिएगा, मैं आगे चित्र से इन्हें दिखाऊंगा। तो जब एक वेरिएबल से तीर केवल दूसरे वेरिएबल की ओर जा रहा है, मान लीजिए एक्स से एक एरो हमने वाई की ओर खींच दिया, तो ये रिकर्सिव मॉडल हो गया। लेकिन यदि हम उसी के साथ साथ एक एरो और खींचे वाई से एक्स की ओर, तो ये नॉन रिकर्सिव मॉडल हो गया। रेसिप्रोकल और फीडबैक इफेक्ट, हम कहते हैं कि एक्स इज डिटरमाइनिंग वाई एंड वाई इज डिटरमाइनिंग एक्स। तो ऐसे दो एरो हमने खींच दिया, बाई डायरेक्शनल हो गया, देन इट इज कॉल्ड नॉन रिकर्सिव मॉडल। तो जनरली नॉन रिकर्सिव मॉडल्स सीएफए में या मेजरमेंट मॉडल में नहीं मिलते हैं, ये कहाँ मिलेंगे, पाथ एनालिसिस मॉडल में मिलेंगे। यहाँ ये भी ध्यान रखना है कि जो कोवेरियंस के लिए हम बाई डायरेक्शनल, यदि हम एक्स और वाई को एक ही तीर से जोड़ते और एक तीर का एरो एक्स की तरफ होता और एक वाई की तरफ होता, तो उसको हम नॉन रिकर्सिव मॉडल नहीं कहेंगे, हम कहेंगे दिस इज शोइंग द कोवेरियंस ऑफ एक्स एंड वाई। तो जो एक ही
एरो में दोनों डायरेक्शन हो तो उनको हम कहते हैं कोवेरियंस। लेकिन जब हम दो वेरिएबल्स के लिए दो एरोज ड्रा करें, वन इज इन वन डायरेक्शन एंड अनदर इज इन अपोजिट डायरेक्शन, वैसे मॉडल को हम नॉन रिकर्सिव मॉडल्स कहते हैं। ठीक है, अब मैं कुछ पिक्टोरियल डायग्राम से इन्हें आसानी से बताना चाहूंगा, फिर रुकूंगा आपसे कुछ पूछने के लिए। तो जैसे ये मेजरमेंट मॉडल है, हमने कोई वेरिएबल आप जो चाहें अज्यूम कर सकते हैं, जैसे इसको इंटेलिजेंस मान लें, देन इट इज अनऑब्जर्व्ड। ये देखिए हमने सर्किल से बनाया है और ये रेक्टेंगल्स हैं। अब मान लीजिए ये इंटेलिजेंस है तो ये रीजनिंग है, ये लर्निंग है, ये मेमोरी है। मान लीजिए आपने अलग अलग टेस्ट तीनों को मेजर कर लिया और ये तीनों इस हिडन वेरिएबल जो हमारे अंदर छिपा हुआ इंटेलिजेंस है उससे निर्धारित हो रहे हैं। और जितना हम इस इंटेलिजेंस से रीजनिंग लर्निंग मेमोरी को प्रेडिक्ट कर पाए ठीक बात, जो नहीं प्रेडिक्ट कर पाए उसको भी हम मॉडल किए हैं, वो एरर्स हैं। और ये E1, E2, E3, तो ऐसे मॉडल को हम मेजरमेंट मॉडल कहेंगे। और दूसरे तरह से यही एक तरह से आप कहें तो ये कन्फर्मेटरी फैक्टर एनालिटिक मॉडल है। ये इंटेलिजेंस इज ए फैक्टर एंड देर आर 3 इंडिकेटर्स ऑफ दिस विच आर लिंक विद दिस रिलेटेड। उसी तरह से ये स्ट्रक्चरल मॉडल है जिसको हमने कहा स्ट्रक्चरल रिलेशनशिप मॉडल। ध्यान रखिएगा इसी को हम पाथ एनालिसिस मॉडल भी कहेंगे। यहाँ क्या इन वेरिएबल्स को मैंने ब्लैंक रखा है जिसलिए हर रिसर्चर अपने अपने वेरिएबल्स को एज्यूम कर ले। तो यह एक वेरिएबल है जो इन तीन वेरिएबल्स को निर्धारित कर रहा है। कॉन्सेप्ट्स को दोहराते चले, यह एक्सोजेनस वेरिएबल है। क्यों? क्योंकि यह किसी और वेरिएबल से निर्धारित नहीं हो रहा है, लेकिन ये तीनों एंडोजेनस वेरिएबल है। इस तीन में से ये दो वेरिएबल इस तीसरे वेरिएबल को भी निर्धारित कर रहे हैं, बावजूद इसके ये एंडोजेनस ही रहेंगे, ये अब एक्सोजेनस नहीं हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि दे आर ऑलवेज डिटरमाइंड बाय सम वेरिएबल। यदि ये किसी और से निर्धारित नहीं हो रहा होता और इसको निर्धारित कर रहा होता तब इसे हम एक्सोजेनस। अब इस वेरिएबल से इस तीनों को हम प्रेडिक्ट किए तो भी कुछ कुछ एरर्स रह गए, 100% प्रेडिक्शन नहीं हुआ। अब ये एरर्स क्या है? डिस्टर्बेंसेस है D1, D2, D3। और फिर इस मॉडल में ये इसको प्रभावित नहीं कर रहा है, लेकिन ये दोनों वेरिएबल्स इसको प्रभावित कर रहे हैं। तो यह देखिए एक मेडिएटिक रिलेशनशिप मॉडल है। दिस वेरिएबल इज हैविंग इनडायरेक्ट इफेक्ट, और ध्यान दीजिए देयर इज नो डायरेक्ट इफेक्ट ऑफ दिस वेरिएबल ऑन दिस वेरिएबल। दिस वेरिएबल इज हैविंग अ डायरेक्ट इफेक्ट ऑन दिस। ये एरो डायरेक्ट इफेक्ट है, लेकिन दिस वेरिएबल इज हैविंग इनडायरेक्ट इफेक्ट थ्रू दिस वेरिएबल ऑन दिस वेरिएबल। तो देखिए दो एरो बने हैं। उसी तरह से दिस वेरिएबल इज हैविंग इनडायरेक्ट इफेक्ट ऑन दिस थ्रू दिस वेरिएबल। तो ये एक तीर यहां गया, दिस इज डिटरमाइनिंग दिस वेरिएबल व्हिच इन टर्न इज डिटरमाइनिंग दिस वेरिएबल। तो ये स्ट्रक्चरल रिलेशनशिप मॉडल को हम जनरली ऐसे दिखाते हैं। मैं फिर कह रहा हूं कि मैं बिल्कुल बेसिक कॉन्सेप्ट बताने का प्रयास कर रहा हूं, और ये है हमारा साइमल्टेनियस फुल कंप्लीट मॉडल जिसमें हम एक ही साथ ये जो वेरिएबल यहाँ था इसको हमने लेटेंट वेरिएबल, देखिए तो ये यदि आप इतने को मत देखिए, इसको हाइड कर लीजिए अपने मन में थोड़े देर के लिए, देन दिस इज ए मेजरमेंट मॉडल। आप चाहें तो मैं बैक कर ले रहा हूं, ये यही वाला मेजरमेंट मॉडल है। और यह जो रिलेशनशिप मॉडल का इतना हिस्सा है वो हमने अगले मॉडल में ऐड किया है, ये इतना रिलेशनशिप मॉडल है। नाउ दिस लेटेंट वेरिएबल इज आल्सो देयर इन दिस मॉडल। तो ये एक कन्फर्मेटरी फैक्टर एनालिटिक मॉडल भी है और साथ में ही एक पाथ एनालिटिक मॉडल भी है। तो ऐसे मॉडल को जनरली हम साइमल्टेनियस फुल कंप्लीट स्ट्रक्चरल मॉडल्स कहते हैं। वही चीज दोबारा है, इसे आप केवल ध्यान से पढ़ लें। तो ये देखिए जहां हमने नाम लिख दिया है, जैसे ये फैक्टर है और ये X1, X2, X3 तीन इंडिकेटर हैं,
यहाँ उसी रिलेशनशिप मॉडल को आपको समझने के लिए यहाँ हमने वेरिएबल्स के नाम लिख दिए, जैसे ये वेलबींग है, ये हमारे एजुकेशन और इनकम से डायरेक्टली निर्धारित हो रहा है, और हमारे इस वेरिएबल से ये इनडायरेक्टली निर्धारित हुआ है। तो ये रिलेशनशिप मॉडल है या पाथ एनालिटिक मॉडल। यहाँ पे मैं रुकूंगा, इसके बाद तब आगे बढ़ूंगा। यहाँ तक कहीं कोई प्रश्न हो तो आप पूछ सकते हैं। बोलो भाई, अगर किसी पार्टिसिपेंट की कोई क्वेरी है यहाँ तक तो उसको बताए, फिर आगे बढ़ा जाए। सर डी एक बार और समझा दीजिए कि सर पूछते रहिए। वेरी गुड, पूछते रहिए, बहुत अच्छा। मैं डी फिर से समझाऊंगा, पूछते रहिए। सर ये एरर टर्म और जो डिस्टरबेंस का एक बताया है, तो इसको कोई डेटा के आधार के ऊपर कोई एग्जांपल अच्छे से समझने के लिए बता पाए तो, यानी एरर जैसे कि जितना वैल्यू हम प्रेडिक्ट नहीं कर पाए। जैसे समझ गए, हाँ चलिए, दोनों रिलेटेड क्वेश्चन है, चलिए। बिना चित्र के शब्द से चित्र बनाऊंगा और आप मेरे साथ साथ चित्र बनाने की कोशिश करिएगा, समझ जाएंगे। हाँ चलिए, और कोई सवाल सब पूछ लीजिए तो इकट्ठे आंसर करेंगे। ये बहुत अच्छा है, मान लीजिए आप, इसीलिए मैं जब मैं देखा हूँ कि स्ट्रक्चरल इक्वेशंस और कन्फर्मेटरी फैक्टर एनालिसिस पे लोग बोलते हैं, तो इन बेसिक चीजों को क्यों, इसे स्ट्रक्चर क्या है यही नहीं बताते हैं। तो आज मेरा उद्देश्य है कि बेसिक ही मैं क्लियर करूँ, इसलिए आप बेहिचक पूछें। चलिए, और लोग सोचते रहे तब तक मैं इस दोनों प्रश्न में एक ही, जैसे इन्होंने कहा डिस्टरबेंस क्या है बता दीजिए, और आप दूसरे सज्जन ने पूछा कि कुछ एग्जांपल से बताएं कि डिस्टरबेंस और एरर क्या है। जैसे मान लीजिए, कल्पना कीजिए कि मैं निर्धारित कर रहा हूं कि जो स्ट्रेस है वो हमारे हेल्थ को प्रभावित करता है। तो हमने एक स्ट्रेस का क्वेश्चनार लिया, ये ऑब्जर्व्ड वेरिएबल है, और एक हेल्थ का क्वेश्चनार लिया, ये ऑब्जर्व्ड वेरिएबल है। मन में ही दो बॉक्स स्क्वायर बना लीजिए, रेक्टेंगल, एक में स्ट्रेस लिख लीजिए और एक में हेल्थ, और स्ट्रेस से हेल्थ की तरफ आप तीर खींच दीजिए, ठीक है। बाद में मुझे लगा कि साहब ये स्ट्रेस जो है वो हमारी लाइफ स्टाइल से निर्धारित होता है। इस कोविड पैंडेमिक में भी मैं देखा कि जिनकी लाइफ स्टाइल बैलेंस्ड है उनको उतना भय और उतना तनाव नहीं है जितना कि जो लाइफ स्टाइल पे, जो सेडेंटरी लाइफ स्टाइल वाले लोग। तो मैंने एक लाइफ स्टाइल क्वेश्चनार लिया, उसको भी मेजर कर लिया। ध्यान से सुनिएगा और जो नहीं पूछे हैं वो भी सुने। अब लाइफ स्टाइल को हमने मेजर किया और लाइफ स्टाइल का एक बॉक्स स्ट्रेस से पहले बना लीजिएगा मन में। हमने कहा कि लाइफ स्टाइल स्ट्रेस को प्रभावित करता है, स्ट्रेस हेल्थ को प्रभावित करता है। ध्यान रखिएगा कि ये तीनों जो हमने वेरिएबल्स नाम लिए, लाइफ स्टाइल, स्ट्रेस और हेल्थ, ये तीनों हमने क्वेश्चनार से मेजर किया, और क्वेश्चनार्स परफेक्ट नहीं होंगे इसलिए मेजरमेंट एरर हमेशा होगा। तो इन तीनों पे एक तीर छोटा छोटा बना के और गोला बना लीजिए। लाइफ स्टाइल वाले को एक एरर मान लीजिए, अभी कोई ई और डी मत लिखिए। तो तीन मेजरमेंट है, तीनों में एरर होंगे। जो लाइफ स्टाइल है ये चूंकि एक्सोजेनस वेरिएबल है, ठीक है, इसपे कोई और चीज से नहीं निर्धारित हो रहा है, तो इस वाले को हम एरर ही कहेंगे, ठीक है। लेकिन चूंकि लाइफ स्टाइल स्ट्रेस को प्रेडिक्ट कर रहा है और स्ट्रेस एंडोजेनस वेरिएबल है, तो उस एंडोजेनस वेरिएबल में जो अंतर हो रहा है, ठीक है, उसको हम डी से रिप्रेजेंट कर देंगे, ठीक है। और हेल्थ चूंकि एंडोजेनस वेरिएबल है इसलिए उसमें जो मेजरमेंट एरर हुआ उसे हम डी से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ये एक बहुत सरल उदाहरण है।
लेकिन आइडियली डी लेटेंट फैक्टर्स के लिए यूज करने का प्रावधान है कि जो लेटेंट फैक्टर्स हैं उनके लिए हम डी यूज करें। जैसे आपको मैं उस मॉडल में ले जा रहा हूं जहां मैंने इसको समझाया था, तो आप ध्यान दें कि ये जो डी वन और डी टू लिखा है ये स्क्वायर के ऊपर नहीं है, ये सर्किल के ऊपर है या ओवल के ऊपर है। तो जो लेटेंट वेरिएबल्स के एरर हैं उन्हें हम, तो अब आप परिभाषा को थोड़ा, आप प्रश्न पूछे जितना पूछेंगे उतना ही मैं बताऊंगा, तो आप पूछे तो मैं बता रहा हूं कि ये एंडोजेनस वेरिएबल होगा और उसमें जो एरर होगा वो डिस्टरबेंस है, और वो एंडोजेनस वेरिएबल आमतौर पे लेटेंट वेरिएबल होता है। तो यदि एंडोजेनस लेटेंट वेरिएबल है तो उस, या एंडोजेनस है अथवा लेटेंट है, तो उस लेटेंट वेरिएबल का जो एरर है वो डिस्टरबेंस है, ऐसा कहा जाता है। अब ऐसा क्यों कहते हैं ये आपके लिए, आपकी इतनी क्यूरियोसिटी है तो थोड़ा सा आप भी पढ़िएगा। एनी अदर क्वेश्चन सर? सर इसी के अंदर अगर हम कोई डेमोग्राफिकल फैक्टर्स लेते हैं जैसे, या फिर हमने जेंडर ले लिया मेल, थोड़ा जोर से बोलिए, मेरा स्पीकर साथ कमजोर है इसलिए मैं नहीं सुन पा रहा हूँ। हाँ। कुछ अगर डेमोग्राफिकल वेरिएबल रखना चाहे, या फिर जैसे कि हम मेल फीमेल ले लिए तो उसको कहाँ रखा जाएगा इसमें? मेल फीमेल क्यों ले लिए और किस लिए क्या करना चाहते हैं आप बताएं तो मैं बताऊंगा कि कहाँ रखा जाएगा। जैसे कि लाइफस्टाइल की वजह से हम स्ट्रेस, यानी लाइफस्टाइल स्ट्रेस निर्धारित कर रहा है और स्ट्रेस की वजह से हेल्थ इश्यूज हो रहे हैं। अब इसी के अंदर हम जेंडर इफेक्ट भी देखना चाहते हैं। जेंडर का क्या इफेक्ट देखना चाहते हैं, वही तो मैं पूछ रहा हूँ। आपका मानना है कि जेंडर लाइफस्टाइल को प्रभावित करेगा, कि आपका मानना है जेंडर स्ट्रेस को प्रभावित करेगा, कि आपका मानना है जेंडर हेल्थ को प्रभाव, आपको यही अज्यूम करना है, यही है कि आपकी अवधारणा क्या है, या आप ये मानते हैं कि यह जो लाइफ स्टाइल स्ट्रेस और हेल्थ का रिलेशनशिप हमने मॉडल किया है यह मेल के लिए और फीमेल के लिए अलग अलग होगा? तो हम यही मान लेते हैं क्योंकि ये आसानी है आपके लिए। यदि आप ऐसा मानते हैं कि मेल और फीमेल के लिए यही जो मॉडल है, लाइफ स्टाइल से एक तीर स्ट्रेस की और स्ट्रेस से एक तीर हेल्थ की हो, ये मेल फीमेल के लिए अलग अलग होगा, तो आप कुछ नहीं करते हैं, एक यही मॉडल बनाएंगे, मेल फीमेल कहीं मॉडल में नहीं लिखेंगे, सिर्फ आप इस मॉडल को टेस्ट करने से पहले एक वेरिएबल जेंडर क्रिएट करेंगे जहां 1012 आप कोडिंग करके रख लेंगे, और इसी मॉडल को आप क्रॉस जेंडर टेस्ट करेंगे, ठीक है? उसको हम कहते हैं स्ट्रक्चरल इनवेरियंस, ठीक है? तो हम देखेंगे कि क्या जो मॉडल फिट मॉडल पैरामीटर्स हैं वो वैरी नहीं कर रहे हैं, दे आर ऑलमोस्ट सेम फॉर मेल एंड फीमेल। तो आप देख लिए मॉडल यही बना रहेगा जो मैंने दिखाया है, मैं बनाया नहीं हूं, मन में सबके बन जाना चाहिए, यही जो मन में आप मॉडल बनाए हैं मॉडल वही है, और हम दोनों एक बार उसी मॉडल को मेल पे रन करेंगे। आप ऐसे समझ लें कि दो डेटा ले लिए, एक बार उसी मॉडल को मेल पे रन किए, हालांकि दो डेटा की जरूरत नहीं है, आप एक ही में कर लेंगे, मैं वो सिखा नहीं रहा हूं इसलिए दिक्कत हो रही है, और एक डेटा जो है आपने फीमेल का और एक मेल का लिया, इसी मॉडल को रन किया और उसके पैरामीटर एस्टिमेट्स और ये सब आ गए। मान लीजिए मेल का जो गुडनेस ऑफ फिट है वो बहुत स्ट्रांग है और फीमेल का भी डेटा फिट है लेकिन उतना स्ट्रांग नहीं है, और मेल और फीमेल के गुडनेस ऑफ फिट में सिग्निफिकेंट अंतर है, तो आप कहेंगे कि जेंडर इज मॉडरेटिंग दिस रिलेशनशिप, ठीक है, एंड द स्ट्रक्चर इज नॉट इनवेरिएंट अक्रॉस जेंडर। तो जनरली हम साइकोलॉजी में जब ऐसे SEM मॉडल्स टेस्ट करते हैं तो आवर AMA का जो मॉडल या जो पर्सनालिटी का बिग फाइव मॉडल है, दिस होल्ड्स फॉर ऑल एज ग्रुप्स। तो मैं 10 एज ग्रुप लूंगा और हर एज ग्रुप पे टेस्ट करूंगा और यदि कोई वेरिएंस नहीं आएगा तो मैं कहूंगा तो एज भी उसमें आ गया,
जेंडर भी आ गया, तो ऐसे आप डेमोग्राफिक वेरिएबल्स को ला सकते हैं, ठीक है, ये एक बात हुई। दूसरी बात, यदि आप ये मानते हैं कि लाइफ स्टाइल इन इंडियन कल्चर इज डिफरेंट फॉर मेल एंड फीमेल बिकॉज ऑफ डिफरेंट सोशलाइजेशन प्रैक्टिसेस एंड सोशल रेस्ट्रिक्शंस इम्पोज्ड ऑन देम, आपका ये मानना है कि लड़के लड़कियों पे समान तरह के अवरोध परिवार से नहीं मिलते हैं, वो अलग अलग हैं, और इसलिए लाइफ स्टाइल हो सकता है कि लड़कियों को बाहर निकलना और ये सब मना है, सिर्फ कल्पना कीजिए, ऐसा है नहीं, तो उनकी लाइफ स्टाइल सिडेंट्री हो गई है और लड़के तमाम घूमते रहते हैं इसलिए सिडेंट्री में, देयरफॉर दे आर हैविंग लोअर स्ट्रेस एंड फीमेल्स आर हैविंग मोर स्ट्रेस एंड डिप्रेशन फॉर एग्जांपल, देन यदि ऐसा है देन यू विल पुट अनदर सर्किल जेंडर एंड जेंडर विल कम प्रायर टू लाइफ स्टाइल, तो जेंडर से एक तीर खींच देंगे लाइफ स्टाइल पे और टेस्ट कर लेंगे। यहीं पे पूरे ऑडियंस को मैं बताना चाहूंगा कि अनदर ब्यूटी ऑफ स्ट्रक्चरल इक्वेशन मॉडलिंग इज दैट इट कैन इजिली हैंडल कैटेगरिकल एंड डाइकोटोमस वेरिएबल, यहाँ कोई पैरामेट्रिक नॉन पैरामेट्रिक जैसा आपको एडिशनल एडजस्टमेंट नहीं करना है, करना होता है बट दैट इज डन बाय द सॉफ्टवेयर, वो कैसे किया जाता है बहुत कॉम्प्लिकेटेड होगा, द थ्योरी बिहाइंड This is relatively easier than the mathematics behind this. तो हम वो नहीं बताएंगे, लेकिन इतना है कि आप वहां पे जेंडर को रख सकते हैं। पहले जिन दो लोगों ने प्रश्न पूछा था वो बताएं कि वो संतुष्ट हुए या कुछ और चाहते हैं। यस सर, संतुष्ट हुए हैं, धन्यवाद। नहीं, मैंने हम संतुष्ट होना नहीं है, मतलब हम चाहते हैं कि यदि कुछ बचा हो तो पूछ ले, मेरे कहने का, मेरे प्रश्न को दूसरे तरह से समझिए, यदि कुछ बच गया हो, कुछ और क्लियर ना हो तो मैं उसे और क्लियर करूं। सर क्लियर हो गया है सर ये। चलिए, एनी अदर क्वेश्चन? बड़ा अच्छा है, आप इंटरेक्ट कर रहे हैं, हाँ, पढ़ाने की जगह इंटरेक्शन ज्यादा बढ़िया है पढ़ने का तरीका। आगे बढ़े या रुकें? धनंजय जी। हाँ सर, बढ़ा जाए कुछ और सर, बढ़ा जाए या हाँ, 5-7 मिनट और सर, एक दो स्लाइड और देख लिया जाए। हाँ हाँ, अरे नहीं नहीं, अभी बहुत से स्लाइड है मेरे, मतलब मैं चल रहा हूँ फटाफट। हाँ, और 4 बजे ही खत्म करना है और 9 मिनट बचे हैं, तो लेट मी मूव क्विकली एंड रैपिडली। जब हम ये मॉडल, चाहे वो स्ट्रक्चरल इक्वेशन रिलेशनशिप मॉडल हो या कन्फर्मेटरी फैक्टर मॉडल हो, 3 सिनारियो होती है जब हम टेस्टिंग करते हैं। एक को हम कहते हैं स्ट्रिक्टली, ये ध्यान याद कर लीजिएगा, स्ट्रिक्टली कन्फर्मेटरी, अल्टरनेट मॉडल्स और मॉडल जनरेटिंग। तो जब स्ट्रिक्टली कन्फर्मेटरी अप्रोच में या सिनारियों में हम काम करते हैं तो एक मॉडल बनाते हैं, डेटा कलेक्ट करते हैं और उस डेटा से मॉडल को टेस्ट करते हैं, दो ही रिजल्ट होगा, या तो मॉडल फिट होगा या तो फिट नहीं होगा। इफ मॉडल इज नॉट फिटिंग वी रिजेक्ट द मॉडल। मान लीजिए यदि 16 PF बनाया कैटल ने, हमने उसको टेस्ट किया और टेस्ट करने के बाद हमारे में 16 फैक्टर नहीं मिले तो मैं कहूंगा कैटल की थ्योरी गलत है, ये स्ट्रिक्ट कन्फर्मेटरी, नो फर्दर मॉडिफिकेशन। हम कोई और नहीं करते हैं कि अच्छा एक फैक्टर हटा के देख लें या एक वेरिएबल और हटा लेते हैं, कोई चेंज नहीं करेंगे। दूसरी ओर अल्टरनेटिव मॉडल सिनारियो में भी हम काम करते हैं, जनरली ये पाथ एनालिटिक मॉडल में हम यूज करते हैं। जैसे मान लीजिए हमने अभी आपको जो रिलेशनशिप बनाया वो स्ट्रेस और फिर रखा हमने, सॉरी भूल गया, लाइफ स्टाइल इज डिटरमाइनिंग स्ट्रेस एंड विच इन टर्न डिटरमाइनिंग हेल्थ। एक मॉडल में और इन्हीं दो वेरिएबल से बनाऊंगा, मैं कहूंगा कि लाइफ स्टाइल एंड स्ट्रेस दे आर नॉट रिलेटेड एंड बोथ आर डिटरमाइनिंग हेल्थ। एक लाइफ स्टाइल का स्क्वायर और एक स्ट्रेस का स्क्वायर और दोनों तीर जा रहा है हेल्थ पे। ऐसे हम कई अल्टरनेट मॉडल बना सकते हैं। हम ये भी बना सकते हैं कि लाइफ स्टाइल इज इन्फ्लुएंसिंग स्ट्रेस एंड स्ट्रेस इज इन्फ्लुएंसिंग लाइफ स्टाइल, ये हो गया हमारा नॉन रिकर्सिव मॉडल एंड देन इन टर्न बोथ आर इन्फ्लुएंसिंग हेल्थ। अब ये 3 मॉडल बन गए।
अब मैं ऐसे तीन वैकल्पिक मॉडल, तीनों सही हो सकते हैं और ये हमेशा और तीनों के लिए सिद्धांत है भाई, ये है ना। आप जैसा यदि आपका स्ट्रेस है तो आप सोए रहेंगे, कहीं नहीं निकलेंगे, आपकी सिडेंट्री लाइफ स्टाइल हो जाएगी, और यदि आपकी लाइफ स्टाइल जो है एक्टिव है तो आप सोए ही नहीं रहेंगे और स्ट्रेस भी नहीं होगा। तो दोनों एक दूसरे को निर्धारित कर रहे हैं, ये मॉडल भी बड़ा उचित प्रतीत होता है, और दूसरी ओर ये मॉडल भी सही होता है कि यदि आप एक्टिव हैं तो स्ट्रेस कम होगा और यदि आप सिडेंट्री हैं तो स्ट्रेस अधिक होगा। तो अब ऐसे वैकल्पिक मॉडल ले लेते हैं और डेटा एक ही कलेक्ट करेंगे और सारे मॉडल कॉन्टेस्ट करते हैं और उसमें से हम सेलेक्ट बड़ा सा किए हुए हैं, सेलेक्ट वन मॉडल एज मोस्ट एप्रोप्रिएट। तो ऐसा आमतौर पर हम लोग जो रिसर्च में ये वाला मॉडल पाथ एनालिसिस में आमतौर पर ये हम करना चाहिए, करते क्या है हम लोग कि थ्योरी के आधार पे एक कोई मॉडल बना लेते हैं, वही फिट हुआ तो हुआ, नहीं तो उसी में कुछ मॉडिफिकेशन कर लेते हैं और करते जाते हैं मॉडिफिकेशन जब तक कि एक फिट मॉडल न मिल जाए। तो वो मैं आगे बताऊंगा, वो भी ऑप्शन है सिनेरियो, बट एक डिफरेंट सिनेरियो। सो यू वर्क इन दिस मॉडल एंड अगेन यू सेलेक्ट आइदर ऑफ द बेस्ट और नन। ये भी हो सकता है कि कोई मॉडल फिट ना हो, तो ये अल्टरनेट मॉडल सिनेरियो में हम स्ट्रक्चरल इक्वेशन मॉडलिंग करते हैं। और अंतिम हमने कहा कि मॉडल जनरेटिंग सिनेरियो, ये बेसिकली एक एक्सप्लोरेटरी, तो ये कब शुरू होता है ये ध्यान रखिएगा, शुरू में ये मॉडल जनरेटिंग सिनेरियो से नहीं काम करते हैं। हमने अल्टरनेट मॉडल में काम किया और तीन मॉडल बनाए थे जो भी हमने आपको बताया स्ट्रेस हेल्थ वाला, इसमें से कोई मॉडल मान लीजिए आपको फिट नहीं मिला, मुझे लगता है ऐसे कैसे है, इतना लिटरेचर है और ये है, कहीं ना कहीं कोई दिक्कत है। अब मैं क्या है कि देखता हूँ कहीं ऐसा तो नहीं है कि दो एरर टर्म्स आपस में कोरिलेट कर दें तो मॉडल ठीक हो जाए, या यदि ये वाला तीर हटा लें जो बाई डायरेक्शनल बनाए हैं तो कहीं मॉडल फिट हो जाए। ऐसे हम मॉडिफिकेशन करते हैं और इन मॉडिफिकेशन करने के बाद हम वहां तक पहुंचने की कोशिश करते हैं कि एक फिटिंग मॉडल हमें मिल जाए। तो जब वो मॉडल फिट मिलता है देन वी अराइव एट ए न्यू थ्योरी, वी रिजेक्ट द अर्लियर हाइपोथेसिस मॉडल और थ्योरी एंड वी अराइव एट ए न्यू थ्योरी। इसीलिए एक्सप्लोरेटरी तरीके से चल रहे हैं, लेकिन ये हमेशा ध्यान रखिएगा कि स्ट्रिक्टली कंफर्मेटरी या अल्टरनेट मॉडल जनरेटिंग के कब्र पर यह मॉडल तैयार होता है, वो जब खत्म होता है तब हम इस मॉडल की ओर बढ़ते हैं। ऐसा ये आइडियल प्रैक्टिस है, आमतौर पे हम ऐसा नहीं कर पाते हैं कभी कभी, मैं जो देखा हूं अपने सहयोगियों को, लेकिन करना ऐसे ही चाहिए। और इस मॉडल जनरेटिंग सिनारियों का उद्देश्य क्या है कि टू लोकेट द सोर्स ऑफ मिसफिट इन द मॉडल। जो पहला एएम या एससी जो मॉडल था हमारा, वो मिसफिट क्यों हुआ, क्यों उसको हम रिजेक्ट किए, क्या कारण था, कहां से मिसफिट हो रहा था, यह जानना बेसिकली उद्देश्य है। और व्यवहार में क्या हो रहा है कि इस सिनारियों का प्रयोग इस सोर्स ऑफ मिसफिट जानने की बजाय कभी कभी हम भूलवश अज्ञानतावश कर लेते हैं कि ऐसा कुछ करें कि हमारा मॉडल कम से कम फिट हो जाए और पब्लिश हो जाए, ये बहुत उचित नहीं है। इसको हम पी हैकिंग कहते हैं, यदि हम ऐसा प्रैक्टिस कर रहे हैं then that is called p hacking, ये आप गूगल करके पढ़िएगा। This p hacking is a unethical inappropriate method of doing analysis. तो ये ध्यान रखिएगा कि इसका उद्देश्य ये नहीं है कि एन केन प्रकारेण अपने मॉडल को फिट कर लेना। इस मॉडल जनरेटिंग सिनेरियो का उद्देश्य है ऐसे मॉडल को जनरेट करना जो फिट भी हो, नई थ्योरी को ही बताए और साथ साथ हमें यह ज्ञान दे कि कहां मिसफिट हो रहा। तो ये तो तीन मॉडल हो गए। अब हम क्यों SEM यूज करते हैं, इसे आप पढ़ लें। सिर्फ यही है कि ये एक पैरामीटर्स का एक्सप्लिसिट एस्टिमेट प्रोवाइड करता है और जिसमें एरर्स के कंपोनेंट्स को हम हटा करके एस्टिमेट कर लेते हैं कि रिग्रेशन कोफिशियंट है तो उसमें एरर का कंट्रीब्यूशन रह जाता है, लेकिन यदि वैसा ही कोफिशियंट आप SEM में निकालते हैं तो वो बिल्कुल एक्सप्लिसिट एस्टिमेट होता है पैरामीटर का। उसी तरह से ये सीएम हमें तब करना चाहिए, क्यों करना चाहिए, जब हमारे पास दोनों तरह हो ऑब्जर्व्ड और अनऑब्जर्व्ड वेरिएबल, और तब करना चाहिए जब हमें कई कंपीटिंग रिग्रेशन मॉडल्स को एक साथ टेस्ट करना हो, तो ये सुविधाएं इससे मिलती हैं।
हम क्या नहीं कर सकते हैं ये जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि आमतौर पे इसे हम कॉजल मॉडलिंग भी कहते हैं। लेकिन ध्यान रखिएगा, ये पहला पॉइंट, इट कैन नॉट प्रूव कॉजेशन, इट कैन नॉट प्रूव वेदर मॉडल इज फिट और इज करेक्ट। ठीक है, हम सिर्फ फिट और अनफिट देख सकते हैं। इफ ए मॉडल इज फिट, इट डजंट मीन दैट द मॉडल इज द करेक्ट मॉडल। और उसी तरह से हमने डायरेक्शंस दिखाए, ये इसको कॉज कर रहा है, इसका कॉज यह है, और वो मॉडल फिट भी आ गया, उसके बावजूद हम कॉजेशन नहीं स्थापित कर सकते हैं। फॉर कॉजेशन वी विल हैव टू गो टू द एक्सपेरिमेंटल डिजाइन। कॉज इफेक्ट रिलेशनशिप के लिए आप सभी लोग ध्यान से सुनिएगा, तीन चीजें आवश्यक शर्त है। पहला कि जो कॉजल वेरिएबल है दैट शुड बी ऑकरिंग टेम्पोरली प्रायर टू द डिपेंडेंट वेरिएबल। तो यदि मान लीजिए स्ट्रेस हेल्थ का कारण है, तो सबसे पहले ऐसे आदमी को लीजिए जिसमें स्ट्रेस न हो, और फिर स्ट्रेस को हम उत्पन्न करें और उसमें कोई हेल्थ प्रॉब्लम ना हो, जो कि पॉसिबल नहीं है। तो पहला शर्त यह है कि वो टेम्पोरली पहले आए। तो जैसे हमने विटामिन बी पहले खाया और उसके बाद फिर हमारे मेमोरी में चेंज हुआ, तो विटामिन बी कंजम्पशन इज कमिंग प्रायर टू एनी चेंज इन मेमोरी। दूसरी शर्त क्या है कि द टू वेरिएबल्स मस्ट बी रिलेटेड। और तीसरी शर्त यह है कि द रिलेशनशिप मस्ट नॉट बी स्पूरियस, यानी कोई तीसरा चौथा पांचवा वेरिएबल इस रिलेशनशिप को प्रभावित नहीं कर पा रहा है। और ये तभी होगा व्हेन यू विल असॉर्ट, व्हेन यू विल गो टू द एक्सपेरिमेंटल पैराडाइम। और एक्सपेरिमेंट को आप क्या डिफाइन करते हैं, ऑब्जर्वेशन इन कंट्रोल्ड कंडीशन। सो व्हाट इज कंट्रोल्ड, द स्पूरियस इफेक्ट्स आर कंट्रोल्ड। तो आप वह करेंगे तभी कॉजेशन होगा। तो इस तरह से आप देखें तो देयर इज ए पॉपुलेशन ऑफ ऑल मॉडल्स, कोई एक पॉपुलेशन है। अमंग दिस पॉपुलेशन ऑफ मॉडल्स सम मॉडल्स आर कंसिस्टेंट विद द डेटा। तो जो मॉडल्स डेटा से कंसिस्टेंट होंगे वो मॉडल फिट आएंगे। इसका मतलब ये नहीं हो गया कि कॉजेशन प्रूव हो गया। इसका मतलब नहीं हुआ कि ये जितने ढेर सारे ऑल मॉडल्स में इतने हैं ये मॉडल फिट है। उनके लिए हमें एक्सपेरिमेंट करना होगा। और इसमें से बड़े थोड़े से ही मॉडल होते हैं विच आर रियली कंसिस्टेंट विद द रियलिटी, एंड द होल पर्पस ऑफ द रिसर्च इज टू फिट टू फाइंड एंड सर्च ए मॉडल, एक ऐसे मॉडल ऐसे प्रतिमान को ढूंढना ही हमारे शोध का उद्देश्य है जो हकीकत का बयान कर सके। सो रियलिटी को रियली एक्सप्रेस कर सके, यानी जो वास्तविकता से कंसिस्टेंट हो, वास्तविकता के करीब हो। और यह अनंत तक जारी रहेगा। वी जनरली रेस्ट्रिक्ट एंड लिमिट हियर एंड वी कम वेरी वेरी क्लोज टू रियलिटी, समटाइम्स क्लोज टू रियलिटी, ठीक है, ऑलमोस्ट क्लोज टू रियलिटी, लेकिन बहुत कठिन प्रक्रिया है। एंड देर आर डिफरेंट अदर मेथड्स, सो यू कैन नॉट टेस्ट द हाउ कंसिस्टेंट द मॉडल इज विद द रियलिटी। दिस कैन नॉट बी डन, रिमेंबर, कैन नॉट, को हाईलाइट कर लीजिए, कैन नॉट बी डन यूजिंग स्ट्रक्चरल इक्वेशन मॉडल। तो यह भूल कभी मत करिएगा कि इससे यह स्पष्ट हो रहा है कि ये तनाव और जीवन शैली के कारण ही लोगों का स्वास्थ्य खराब हो रहा है। नहीं नहीं सर, यह एक संभावना है कि इनके कारण यह खराब हो रहा हो। फर्दर रिसर्च की जरूरत है कि क्या ये वास्तव में इसके कारण है। तो यदि समय सीमा है धनंजय जी, तो ये सबसे अप्रोप्रिएट पॉइंट है रुकने का। यहीं पर रुक जाऊंगा क्योंकि 4:03 हो गया है। नहीं नहीं सर, मैं समझ रहा हूँ कि सर ये एक सर्किल हम लोगों ने कंप्लीट किया, क्योंकि अब इससे आगे बढ़ेंगे तो जो सीखा गया है वो भी जो है उसके भी भूल जाने का खतरा है। बेसिक नहीं, इसी में बहुत कुछ सीखा रहे गया, गया। ये बिल्कुल थ्योरेटिकल लेक्चर था, मैं ऑडियंस से एड्रेस कर रहा हूँ आपको। हाँ, वही वही, जनरली हमारे बच्चे ही है। तो बेटा ये बिल्कुल एक सैद्धांतिक भाषण था, इसमें हमने कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स को बताने का कोशिश किया अपनी तरफ से सरल शब्दों में। लेकिन फिर भी आपने यदि प्रश्न पूछा तो मुझे लगा, आप जब प्रश्न पूछते हैं तो मुझे लगता है कि मैं कहाँ गलत था।
आप संकोच कर जाते हैं कि प्रश्न पूछेंगे तो कहीं ये न लगे सर कहें कि देखिए ये भी नहीं समझ पाए. सो इफ यू विल आस्क क्वेश्चंस एंड आई वुड रिक्वेस्ट द ऑर्गेनाइजर्स इंक्लूडिंग धनंजय जी अनुभूति जी कि 5 मिनट कम से कम बच्चों को इस लेवल तक भी कुछ पूछना हो तो पूछने का समय दें. एंड योर क्वेश्चंस में गो बियॉन्ड माय प्रेजेंटेशन. ठीक है, तो आप स्ट्रक्चरल इक्वेशन, क्योंकि आप में से बहुत से लोग इससे आगे बढ़ के कर रहे होंगे और समय सीमा है क्योंकि इस पे एक वर्कशॉप होनी चाहिए, तो हम 1 घंटे 1.5 घंटे में कभी भी जस्टिस नहीं कर पाएंगे कुछ भी. यदि हम इसके आगे की बात करते तो ये नहीं समझ में आता. तो यदि आप कोई प्रश्न हो ऑडियंस में से किसी का तो वो उनको आप 2 मिनट अलाउ करें एंड आई विल स्टॉप देम. थैंक यू वेरी मच. सर मेरा एक प्रश्न था सर, पूछू सर? धनंजय सर. जी सर, एक्चुअली मुझे है ना ये मिनिमम डेटा स्ट्रक्चर इक्वेशन मॉडलिंग के लिए कितना चाहिए इसका एक कंफ्यूजन है. और दूसरा मुझे यही पे धनंजय जी रोक दिए हैं. मैं यहाँ स्लाइड बढ़ा दिया बिना पूछे धनंजय जी के. ये देखिए, ए रीजनेबल सैंपल साइज इज रिक्वायर्ड. ठीक है, कोई एक नियम नहीं है. जैसे देखिए, ये हमने रेफरेंस भी आपके लिए लिखा है, आप किताब खोज लीजिएगा. जेम्स स्टीवंस की बुक है अप्लाइड मल्टीवेरिएट स्टैटिस्टिक्स. ये कहते हैं कि साहब एक अच्छा नियम ये है कि आपके जितने प्रेडिक्टर्स हैं उसके आधार पे 15-15 सब्जेक्ट्स को रख लीजिए. वहीं पे ये बेंटलर एक बहुत बड़ा नाम है स्ट्रक्चरल इक्वेशन. कई इंडिसेस हैं जो कि बेंटलर ने दिए हैं और आज भी यूज होते हैं. ये कहे हैं कि रिसर्चर में गो एज लो एज 5. ये 5 केस भी यदि, लेकिन ध्यान रखिएगा पर पैरामीटर. और पैरामीटर्स जो होते हैं तो समझ लीजिए कि आप जितने तीर बनाते हैं. जैसे बेटा मैं आपको पैरामीटर्स की गिनती करा रहा हूँ. जैसे मान लीजिए आपने स्ट्रेस से हेल्थ तक एक तीर खींचा. ठीक है, और यदि आपने एक एरर बना लिया तो आपको यहाँ पे एक ही पैरामीटर दिख रहा होगा और एक एरर 2 पैरामीटर दिख रहा होगा, लेकिन वास्तव में इसके अलावा और भी पैरामीटर्स होते हैं. ठीक है, तो जितने पैरामीटर्स आप एस्टिमेट कर रहे हैं उनके गुणा 5 कर लीजिए. तो ये एक सैंपल साइज का रिक्वायरमेंट है. ठीक है, चलिए, एनी अदर क्वेश्चंस? आई एम कमिंग टू द स्लाइड वेयर आई हैव बीन रिक्वेस्टेड टू स्टॉप. हाँ, प्रश्न आएगा तो आगे की स्लाइड सर, ये रिसर्च डिजाइन के अंदर कैसा हम इसको बताएंगे, कौन सा रिसर्च डिजाइन ये यूज हो रहा है? रिसर्च डिजाइन मतलब यदि आपको रिपोर्ट करना है तो रिसर्च डिजाइन में, तो देखिए डिजाइन जो है बहुत अच्छा प्रश्न है और इट इज बियॉन्ड प्रेजेंटेशन. और जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है, एंड आई वुड रिक्वेस्ट द अदर प्रोफेसर्स प्रेजेंट हियर टू मॉडिफाई मी और टू ऐड इन दिस, बिकॉज दिस इज ए गुड क्वेश्चन एंड स्टूडेंट शुड नो, जानना चाहिए कि क्या है. जब रिसर्च डिजाइन की बात करते हैं, देखिए हमेशा हम लोग किताब में भी पढ़े पढ़ाते रहते हैं, इट इज ए ब्लूप्रिंट ऑफ द रिसर्च. ये हमारे रिसर्च का नक्शा होता है, यानी नक्शा होता है कि हमें कैसे कितना कैसे चलना है. तो रिसर्च डिजाइन को जनरली क्या है कि हम लोग टाई अप कर लेते हैं स्टेटिस्टिकल डिजाइन से. इट शुड नॉट बी कंफ्यूज विद दिस. दिस इज माई पर्सनल व्यू एंड आई वुड इन्वाइट द ओपिनियंस ऑफ एटलीस्ट 2 प्रोफेसर दैट आई नो आर प्रेजेंट हियर, प्रोफेसर अनुभूति जी एंड प्रोफेसर धनंजय जी. That research design is not the statistical design. तो generally क्या कहते हैं research design, तो कहते हैं 2x2 factorial analysis of variance design was used with repeated measure on the last factor. This was my statistical design. यदि मान लीजिए यही करना हो तो मैं इसको the research design में लिखूंगा, तो मैं लिखूंगा कि a comparative group design with repeated measurement or a comparative group design with follow-up measurements was used. और यदि एक comparative group, तो जैसे मान लीजिए हमने 2 group लिया, male and female, और दोनों group को 2 condition में test किया, मान लीजिए pre और post, तो ये 2x2 factorial measure हो गया और repeated measure on last factor भी हो गया. लेकिन मैं जब design में मैं लिखूंगा, मैं अपनी बात कह रहा हूँ जो मेरी understanding
अभी तक हुई, और मैं बहुत अच्छा रिसर्चर नहीं हूँ, अभी सीख रहा हूँ। तो रिसर्च डिजाइन जो है मेरी समझ से जो होगा वो ये होगा कि वी हैव यूज्ड ए कंपैरेटिव, तो डिजाइंस ये है। तो पहला प्रश्न का आपका आधा उत्तर ये है कि इट शुड नॉट बी दैट ए स्ट्रक्चरल इक्वेशन मॉडलिंग डिजाइन वॉज यूज। तो हमेशा जब हम ऐसे वो सारे स्टेटिस्टिक्स जहां पे हम कॉज इफेक्ट रिलेशनशिप स्टेब्लिश नहीं कर पाते हैं, जनरली वो कोरिलेशनल नेचर के होते हैं, तो हम ये कहेंगे कि कोरिलेशनल डिजाइन वॉज यूज इन विच दिस दिस। अब वो वेरिएबल्स के जो रिलेशनशिप पैटर्न्स हैं जो प्रेडिक्टेड, उनको हम डिफाइन करेंगे और फिर कहेंगे कि इन दिस। तो ऐसा नहीं है, हम स्टेटिस्टिकल डिजाइन का भी उल्लेख करेंगे, दैट इज ऑल्सो पार्ट ऑफ द रिसर्च डिजाइन, बट इन इटसेल्फ इट इज नॉट द रिसर्च डिजाइन। ठीक है, वो रिसर्च डिजाइन का एक हिस्सा है। तो इस लिहाज से आप लिखेंगे कोरिलेशनल डिजाइन वॉज यूज एंड द अटेम्प्ट टू मॉडल द कॉजल रिलेशनशिप वॉज ऑल्सो डन यूजिंग द स्ट्रक्चरल इक्वेशन। तो मुझे लगता है इतना काफी होगा, बट आई वुड इनवाइट कमेंट्स ऑफ धनंजय जी एंड अनुभूति जी, बिकॉज वी ऑल टुगेदर लर्निंग एंड इवॉल्विंग इन दिस प्रोसेस। सर मेरे ख्याल से बिल्कुल अलग डिस्कशन भी करते हैं। हाँ सर, तो उसके लिए मैं चूंकि हमारे पास टाइम का रिस्ट्रिक्शन है, तो इसमें अभी जो पॉसिबल था ये एक एरिया था जो ऑलरेडी डिस्कस था, तो हम लोगों ने इसको किया। हाँ बताइए। हेलो सर, मेरा एक क्वेश्चन है इन वेरिएंस टेस्टिंग को लेकर के। सर सपोज अगर कोई मेजरमेंट मॉडल है और वहां पर हम इनवेरिएंस टेस्टिंग कर रहे हैं, तो क्या क्या चीजें रिपोर्ट करनी चाहिए? क्योंकि सर बहुत सारे रिसर्च पेपर्स हैं और अलग अलग चीजें उन्होंने रिपोर्ट करी है, तो ये बहुत कंफ्यूजिंग है फॉर मी एक्चुअली। सबसे पहले मैं सबसे पहले पूछूंगा कि आप अच्छा प्रश्न है धनंजय जी, इसको उत्तर आप थोड़ा सा लाउड होइए, क्या कह रहे हैं, मतलब इस प्रश्न को अलाउ कर रहे हैं आप? वेरी गुड क्वेश्चन। व्हेन एवर वी रिपोर्ट इन वेरिएंस एंड दिस कंफ्यूजन इज देयर, इवन आई मे नॉट बी क्लियर दैट मच, बट व्हाट एवर आई नो आई वुड लाइक टू शेयर। तो इन वेरिएंस जब हम कहते हैं, तो इन वेरिएंस को हम कहेंगे अप्रसरणशीलता। अप्रसरणशीलता का मतलब अभिन्नता। तो जो मॉडल है वो किसी वेरिएबल के, जैसे एनी मॉडल में भी इनवेरिएंट अक्रॉस टू कल्चर, से इंडिया एंड अमेरिका, तो ये कल्चरल एस्पेक्ट्स के आधार पे इनवेरिएंस है। लेकिन जब हम इनवेरिएंस एस्टेब्लिश करते हैं, तो देयर आर डिफरेंट लेवल्स ऑफ इनवेरिएंस। ठीक है, मैं स्क्रीन शेयरिंग स्टॉप कर दूं क्या अब, यदि आप अलाउ करें तो? हाँ जी जरूर, जिससे कम से कम हमें भी ऑडियंस दिखेंगे ना। तो हाँ, और मैं अपना कैमरा ऑफ ही रखा हूँ क्योंकि, लेकिन मैं ऑन कर दे रहा हूँ, अनुभूति जी और धनंजय जी को मैं देख रहा हूँ, तो इसलिए मैं भी ऑन कर लेता हूँ। तो इनवेरियंस जब मैं कह रहा हूँ, तो इनवेरियंस के कई पैरामीटर्स हैं, जैसे सबसे पहला कन्फिगरल इनवेरियंस, मैट्रिक इनवेरियंस। तो जो स्ट्रक्चरल इनवेरियंस है, तो सबसे पहले कन्फिगरल इनवेरियंस सबसे पहला स्टेप है। और किसने प्रश्न पूछा था, एक बार दोहरा दे जिससे मैं देख सकूं। सर क्वेश्चन रिपीट करना है? हाँ एक बार रिपीट कर दे। सर मेजरमेंट मॉडल में अगर हमें जेंडर वाइज इनवेरियंस चेक करना है, तो हम किन किन चीजों को रिपोर्ट किस, करेंगे? किस वाइज? जेंडर, जेंडर वाइज। तो जेंडर वाइज यदि मतलब हमें देखना है कि जो हमारा, जैसे मान लीजिए 5-factor मॉडल हमने टेस्ट किया और ओवरऑल मॉडल जो है फिट आया, अब हम यह देखना चाहते हैं कि यह जो मॉडल है वह मॉडल मेल और फीमेल दोनों के लिए समान है या नहीं। समान है इसका मतलब इनवेरियंट है। तो सबसे पहले हम कॉन्फिगरल इनवेरियंस देखेंगे। यदि मान लीजिए 5 dimension है बिग फाइव के, और पांचों के 5-5 इंडिकेटर्स हैं, तो वही 5-5 इंडिकेटर्स यदि मेल और फीमेल में
पाए जाएं तो सबसे पहले हम कहेंगे कि ये कॉन्फिगरल इनवेरियंस है। यदि किसी एक को हटाना पड़ जाए मॉडल फिट करने के लिए तो कॉन्फिगरल इनवेरियंस नहीं है। दूसरा, जब कॉन्फिगरल इनवेरियंस हो जाता है तब हम सेकंड लेवल पे आते हैं, मैट्रिक इनवेरियंस। मैट्रिक इनवेरियंस, कॉन्फिगरल इनवेरियंस का मतलब ये बेस है, बिना कॉन्फिगरल, कॉन्फिगरल इनवेरियंस इज नॉट एस्टेब्लिश्ड, वी कैन नॉट मूव फॉरवर्ड फॉर एनी अदर इनवेरियंस। तो कॉन्फिगरल इनवेरियंस का मतलब बहुत सरल शब्दों में आप समझिए, तो जो चित्र आपने बनाया था वही चित्र मेल के लिए भी सही पाया जाए यूजिंग सम स्टैटिस्टिक्स दैट एमोस डज फॉर यू, ठीक है, उसको उसका स्टैटिस्टिक्स आपको नहीं समझना है। तो जो चित्रात्मक मॉडल आपने मेजरमेंट मॉडल मेल के लिए बनाया वही फीमेल के लिए भी चित्रात्मक मॉडल सही है, उस मॉडल के किसी भी एरोज में स्ट्रक्चर में चेंज नहीं हो रहा है, देन कॉन्फिगरल इनवेरियंस हैज बीन एस्टैब्लिश्ड। अब कॉन्फिगरल एस्टैब्लिश्ड होने के न्यू पर दूसरा इनवेरियंस है, वो है मैट्रिक इनवेरियंस, वेदर द पैरामीटर एस्टिमेट्स यानी फैक्टर लोडिंग्स दे आर कंपेरेबल और नॉट, तो सेकंड है मैट्रिक इनवेरियंस। तो ऐसे जब आपको रिपोर्ट करना होगा तो आप लिखेंगे कि स्ट्रक्चरल इनवेरियंस वाज टेस्टेड, एंड उसको आप डिफाइन करते हैं। जैसे आप ऐसा करिए कि मैं आपको एक रेफरेंस देता हूं, या मैं एक सेकेंड में हूं पेपर शेयर करता हूं, आप मुझे दो मिनट समय दें। मैं अपना एक पेपर शेयर कर रहा हूं आपको और मैं वो टर्मिनोलॉजी भाषा संक्षिप्त में दिखा रहा हूं कि कैसे हम लोगों ने उसको रिपोर्ट किया, इतना ही मैं कर सकता हूं। ये हम लोगों ने रिसेंटली पेपर पब्लिश किया और ये है फैक्टर स्ट्रक्चर ऑफ हिंदी वर्जन ऑफ डीआरएस डिफिकल्टीज इन इमोशन रेगुलेशन क्वेश्चनर। मुझे लगता है कैमरा ऑफ कर दो तो बेहतर होगा। चार बीस होने वाला है लेकिन आपके प्रश्न का ही उत्तर दूंगा उसके बाद जब आदेश होगा। ये था इसमें, देखिए हम लोगों ने, मैं रिजल्ट्स पोर्शन में सीधे जाता हूं, ये मैं और मेरी एक विद्यार्थी है मीनाक्षी शुक्ला, हम दोनों लोगों ने मिल के काम किया और कहीं ना कहीं इसी में हम जो है आपको दिखाएंगे। अब देखिए ये यहाँ हमने स्टेटिस्टिकल प्रोसीजर लिखा है, तो स्टेटिस्टिकल प्रोसीजर में जैसे देखिए हम लोगों ने MOS 16 यूज किया। पहले तो सिंपल मॉडल के लिए आपको ये रिपोर्ट करना होता है टू असेस द गुडनेस ऑफ फिट, हमने ये मेथड यूज किए, ठीक है, बेंटलर्स कंपैरेटिव फिट इंडेक्स, और ये करते हुए हमने जो है इनके कट ऑफ को बताया। ये देखिए फैक्टर स्ट्रक्चर इनवेरियंस का है,
अब यहाँ पे जो आप पूछ रही हैं, मैं इसको अब देखिए वही जेंडर का ही है जो आपने पूछा है. Invariance of the set factor structure across gender and age was examined, followed by metric. ये सबसे पहले configural होगा, यदि वहां आप देखेंगे, followed by metric invariance as a prerequisite for testing. अब ये आप पढ़ें, इसमें हम लोगों ने जो जो constraints जहां जहां यूज किया वो इसमें reported है, तो ऐसे ही आप report करें. अब यदि ये invariance मिला कि नहीं, तो देखिए ये सब इसके वो है. फॉर एग्जामिनिंग मैट्रिक इनवेरियंस द फैक्टर लोडिंग्स वेयर कॉन्स्टेंट टू बी इक्वल फॉर बोथ जेंडर्स एंड द वेरियंसेज एंड कोवेरियंसेज वेयर फ्रीली एस्टिमेटेड. तो अब ये बहुत डेलिकेट चीजें हैं जो आपको एक लेक्चर में मैं नहीं बता सकता हूँ. इसका अर्थ ये है कि आपने जो पैरामीटर्स थे ये सारी वैल्यूज को हम जो है रिपोर्ट करते हैं. तो यदि दो मॉडल्स के बीच मान लीजिए एक मॉडल फिट आया उसका काई स्क्वायर वैल्यू है और दूसरे का कोई दूसरा है, तो वो जो काई स्क्वायर डिफरेंस है डिस्टा काई स्क्वायर उसको हम देखते हैं और फिर रिपोर्ट करते हैं. आई वुड सजेस्ट दैट प्लीज दिस इज फ्रीली अवेलेबल यू गो थ्रू दैट, अदरवाइज आई विल शेयर दिस विद धनंजय जी एंड अनुभूति जी, इट कैन बी सर्कुलेटेड. दिस इज वन टेम्पलेट हाउ वी test invariance as per the APA because it has been thoroughly reviewed by the publishers. ठीक है, एक अच्छे जर्नल में बहुत ज्यादा नहीं लेकिन दो तीन इम्पैक्ट फैक्टर जर्नल है, तो ढंग से लोगों ने रिव्यू किया है और स्टेटिस्टिकल सजेशंस है. सो यू कैन यूज दिस एज ए टेम्पलेट बट इट डजंट गारंटी, भी एरर कर सकते हैं, बट दिस इज वन स्टार्टिंग ऑर्डर. सो आई एम स्टॉपिंग माई शेयरिंग. I hope that it is quite late. It is now around 4:30. So, यहाँ पे रुकना ही हमें ठीक लग रहा होगा क्योंकि धनंजय जी अनुभूति जी सुबह से इसमें व्यस्त है. धनंजय जी रुका जाए. हाँ सर, अब अगर कोई क्वेरी ना हो. नहीं यदि कोई क्वेरी हो तो आई एम ओपन. नहीं I am open. Let the student. हमें कोई दिक्कत नहीं, आज संडे है and I am at my home. कोई दिक्कत नहीं है, कहीं दिक्कत नहीं. और आप दोनों लोगों को कम से कम वर्चुअली मैं देख ले रहा हूँ, ये मुझे अच्छा लग रहा है. और धनंजय जी मतलब जब डिस्कनेक्ट होंगे तब मैं बात करूंगा. अब मैं आपने काफी वेट मैनेज किया है, मैं नहीं कर पाया, ये मैं कहना चाह रहा. अब मैं
एनी अदर क्वेश्चन और क्वेरी प्लीज फील फ्री, एकदम बिल्कुल निश्चिंत होकर पूछिए। मैं गोरखपुर विश्वविद्यालय परिवार का ही सदस्य हूँ, यह मेरा दुर्भाग्य रहा कि मैं वहां से किसी कारणों से मुझे आना पड़ा, पर परिवार मेरा यहाँ था, अन्यथा दैट वाज द गोल्डन पीरियड इन माय कैरियर और वो मुझे बार बार याद आता है। इसलिए आप मुझे बिल्कुल धनंजय सर और अनुभूति सर मैडम के समकक्ष रखते हुए आप संकोच पूछे, जो मेरा अल्प ज्ञान है उससे मैं कोशिश करूंगा कि आपको बताऊं। जो भी आप, जैसे हमें लगा कि इनवेरियंस कोई कर रहा है बहुत अच्छा है, आप इसके बिल्कुल बियॉन्ड जा सकते हैं। यू कैन आस्क एनी क्वेश्चन रिलेटेड टू स्टेटिस्टिक्स, इवन टू अदर स्टेटिस्टिक्स, कुछ भी आप पूछना चाहें। धनंजय जी अब नहीं पूछना चाहते हैं। तो अब मैं निवेदन करूंगा अपने विभाग अध्यक्ष महोदय से। तो आदरणीय प्रोफेसर राकेश जी को बहुत बहुत धन्यवाद। आदरणीय प्रोफेसर राकेश पांडे जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने हमारे आमंत्रण को स्वीकार किया और अपना बहुत महत्वपूर्ण वैल्यूएबल समय हमारे विद्यार्थियों के लिए दिया। और सच में जिस तरीके से आपने स्ट्रक्चरल इक्वेशन एंड मॉडलिंग के इतने गूढ़ चीजों को, जो आमतौर पर किताबों में बहुत सारी चीजें लिखी होती है लेकिन उसको समझना बहुत बार विद्यार्थियों के लिए कठिन होता है, तो आपने उन बहुत सारे जो टेक्निकल जार्गन्स थे उनको बहुत सरल शब्दों में हमारे सामने रखा। और मैं आपसे निवेदन करूंगी कि ये इसको, वैसे नॉर्मली तो हम लोग जैसे मीटिंग एंड कर देते हैं, लेकिन इसको मैं रिकरिंग मीटिंग की तरह ही रखूंगी कि आप आगे हमारे विद्यार्थियों के लिए और हम लोगों के लिए एक बार इसका एप्लीकेशन पार्ट, जैसे मॉडल रन करना उस हिस्से को किसी डेटा के साथ, और हम लोग फिर इसको एक बार करना चाहेंगे क्योंकि बेसिक समझ में आ गई है बहुत सारे लोगों को, और उसको फिर आगे एप्लीकेशन पार्ट पे भी जाना बहुत जरूरी है और किस तरीके से हम इसको रिपोर्ट करें ये भी सीखना बहुत आवश्यक है। तो आपका एक बार मनोविज्ञान विभाग दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय की तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने अपना इतना महत्वपूर्ण समय दिया। और मुझे मालूम है कि आप बीच में काफी बीमार थे और अभी उससे रिकवर ही कर रहे हैं, और उसके बाद से भी आपने पिछले 2 घंटे से कंटिन्यूअस हमारे बीच में बोल रहे हैं और इतने गूढ़ विषय को सरल शब्दों में आपने प्रस्तुत किया। इसके लिए आपको आपके एक जो पूर्व विभाग है उसकी तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद, और हम वी आर सिंसियरली ग्रेटफुल दैट यू हैव एक्सेप्टेड आवर इन्विटेशन for this 7 days workshop. Thank you so much. Thank you sir. Sir, आपसे नमस्कार करना है। सर अंजना श्रीवास्तव, आपके साथ फर्स्ट बैच में हम लोग थे क्लिनिकल साइकोलॉजी, अभी ईश्वर शरण पीजी कॉलेज में असिस्टेंट प्रोफेसर। सर आवाज आ रही है मेरी? मैं लीव कर रहा हूँ धनंजय जी। जी सर मुझे लीव करना है क्योंकि आप लोग अपना अगला मीटिंग डिस्कस करेंगे। नहीं सर, अब इसके बाद हम लोग बंद करेंगे। कल हम लोग फिर 11:30 बजे सभी पार्टिसिपेंट्स हम लोग अगले लेक्चर में मिलते हैं, तब तक के लिए अभी हम लोग लीव करते हैं। सभी का धन्यवाद, सभी लोगों ने बहुत ही ध्यानपूर्वक सुना, आप सब लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। कल मिलते हैं फिर 11:25 से आप लोग लॉग इन कर लें, 11:30 से हम लोग। So we are living now.